ओके गाइस, वेरी वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. गाइस, साउंड इज क्लियर. लेट अस चेक योर कमेंट्स. सो वेरी वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू. मायसेल्फ डॉक्टर शशांक एंड वेलकम टू ऑनलाइन संकल्प. इन आवर प्रीवियस क्लासेस वी आर स्टडीड अबाउट असेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड डिफरेंट मोड्स ऑफ sexual reproduction and the steps of sexual reproduction. So in our today's class, let's move towards the different modes of sexual reproduction. So today's topic is transfer of gametes. So let's move transfer of gametes. What about the transfer of gametes? So we know that male has male gametes and female has female gametes. Male have their male gametes while female organisms have their female gametic structure. So in that case, the most of the living beings having male gametes are motile and female gametes are non-motile. So the main thing is that the male gametes are motile. It means male gametes can move. While in the case of female gamete, let us check your comments first. Okay. So, male gametes and female gametes. While in the case of female gametes are non-motile. cannot move. So most of the living beings, male gametes can move from one point to other point while female gametes cannot move in the case of humans and most of the persons. So which gamete has the responsibility to move from one point to another? So lead the process of fertilization. You can write in our comment box which gamete have responsibility. Okay. Male gamete or female gamete? Which gamete have responsibility? Okay. Okay guys, so good evening Krishna Verma, good evening Nitesh Chaurasia, Pari Dubey, Aastha. Okay, male gamete. Okay guys, good. So okay, so male gamete having property to move from one point to another point, while in the case of female gamete they cannot move. Acha, okay. In some organisms like fungus and green growth, like different types of the algae, both male and female gametes are motile. This is very important point for your examination. This is the very important concept for the examination, in which kind of organisms male gamete and female gamete both can move. So the answer is fungus
and some algae. Green growth means algae. Some algae and fungus having property, both gametes can move. While in the case of green algae and pteridophytes and bryophytes, male gametes travel in water to achieve the female gamete. In the case of algae, pteridophytes, bryophytes, male gamete moves inside of the water to reaches towards the female gamete. So that is the reason in this type of the organisms male gamete can move, and in fungus and some algae male and female gametes both can move. So there are three type of the concepts. First, in human beings and other organisms male can move, female stable. In fungus and green algae both can move, and in the case of pteridophyta, bryophyta and green algae male gamete can move inside of the water. So that is the reason these organisms need water. It was very important question for examination. It is very important concept for examination. Why these organisms need water? So that is the reason they need water for their fertilization, because male gamete move inside of the water to reaches towards the female gamete. Okay guys. Okay, let's move to the next story. A vast number of male gametes are not able to achieve female gamete. Means there were a lot of male gametes. It means thousands of male gametes move towards to fertile a single female gamete. More than thousands of gametes. Let's suppose an example. It is an example. The real number are more than millions. In human, more than 500 million male gametes are moved to fertilize a single female gamete. And the minimum number of male gamete requires for a single female gamete fertilization is about 250 million. So the concept is vast number of male gametes are moved towards the female gametes. Till then they cannot fertilize the female gamete. To repay this misfortune, male gametes are produced in 1000 times as female gametes, and it was the question for your examination. These all lines are question, and that is the reason I wrote this topics here. It was question, which kind of gametes are more in plant, female gametes or male gametes? Options was both are equal, male is more, female is less. Then the right answer is male gametes are more, 1000 times more than female gamete. Why? The answer is here. Vast number of male gametes cannot fertilize the female gamete. So to maintain this misfortune, plant can produce, animals can produce more and more number of male gametes. Are you clear? It is clear? Okay. Astha, sir, today is your class in BSc or not? Yes, today is my class in BSc. At 7:30 PM today. Okay guys, the next thing is, in bisexual self-preparing plant, pollen grains are effectively engaged to stigma. In bisexual plant, we know that bisexual plant having self
fertility property. So bisexual plant pollen grains are effectively exchanged to stigma, so they don't need more and more male gamete. Because what is the reason? The reason is that they have both part, so there is no need of movement and transport and loss of male gamete. Hello, it is clear? So that is the reason bisexual plants prepare less amount of gametes. Both lines are opposite to each other. In first line, we observe that male gametes are more and female gametes are less. The second concept, in bisexual, both are same. There is no need of more and more gametes. But in unisexual, you can see here, in unisexual, where the cross take place, here a lot of male gametes be needed. So the concept is very clear. Normal, more male gamete, less female gamete. Bisexual, they have some relief, but unisexual, they have to prepare a lot of male gamete. Okay guys, so the concept is here. You can note these things and write in your notebook. Okay, you can also write the concept directly. Okay, so there is no need to direct copy these things. You can also write the concept for which I am talking about. Okay, okay. Is it clear? You can write here clear, so that I will also clear na. Okay guys, let's move. The next thing, fertilization. The next step of sexual reproduction is fertilization. Or syngamy. It is also called fusion. Fertilization, syngamy. Because in this case, zygote forms. So this case is also called zygote formation. Okay. So the question was, fertilization is also called. And the options are syngamy, second fusion, third zygote formation, fourth all of these. And the right answer is all of these, because fertilization is also called syngamy, fusion, zygote formation. So what is fertilization? The process of combination of male and female gamete, to form zygote is called fertilization. One word answer. Process of formation of zygote is called fertilization. Okay guys, is called fertilization. What about the parthenogenesis? It is very impressive point. It is very important point. There are so many questions in examination related with this topic, and that is why I always talk about this topic. So let's observe that. It is the new advancement of new individual without fertilization. Can you imagine the new organism without fertilization in the case of sexual reproduction? We know that in asexual reproduction, there is no need of fertilization, because a single organism can produce new organisms, while
In the case of sexual reproduction, without fertilization cannot produce a new offspring, but science, everything is possible in our nature. Everything is possible. Here you can see the new advanced concept of sexual reproduction, and that is why a lot of questions are in our examination, in our previous examination, medical examination, because the base are 11th and 12th. So that is the reason. We can produce a lot of new offsprings without fertilization. Example, honeybee, lizard, turkey bird, and the seeds of parthenocarpic fruits. We know that parthenocarpic fruit, no fertilization, but they can produce fruits. So the examples of parthenogenesis, if I ask you, name some examples of parthenogenesis. There is example honeybee. Honeybee can produce with parthenogenesis. Lizard can produce with parthenogenesis. Turkey produce with parthenogenesis. Parthenocarpic fruits. Okay. Okay, guys. Okay, guys. Some things here. Can you tell me the name of false fruit? Parthenocarpic fruit. Can you tell me the name of? Astha Singh, how you easily understand the concept to us, sir? Okay. So, parthenocarpic fruits. Can you tell me the example of false fruit, any one fruit? Apple, very good. Apple is very common fruit, but it is false fruit. Apple, lychee, pear. Okay, so let's move. Now, fertilization. Types of fertilization. In our previous class, we have already detailed about the external and internal, but something more. So, let's observe. First, external fertilization. External fertilization means fertilization take place outside of female body. Fertilization take place outside of female body. Fertilization take place outside of female body. Here, in this combination, male and female gamete happens outside of the body in water. So that is the reason these organisms need a lot of water. Like, actually, I told algae as green growth. So that is the reason I write everywhere green growth, green growth, green growth. So that is the reason. I hope you will understand very easily. Green growths are actually algae. Okay, guys. So green growth, in our doctor's language, we use algae as green growth. So that is the reason I write here. Green growth, amphibians, fishes. Okay, so they need a lot of water for their fertilization, and without fertilization they cannot maintain their generation. So external fertilization, where fertilization take place outside of female body in water. Okay, while living beings, in humans, living beings produce extensive number of gametes. The predators destroy offsprings and eggs. So that is the reason some animals can produce a lot number of gametes. In plants, we know that a lot of gametes will destroy, but in the case of humans, animals and different organisms, predator destroy
the offsprings and eggs. So that is the reason living beings produces extensive number of gametes. Extensive number of gametes. This survivability rate to maintain the survivability rate, the organisms can produce a lot of gamete. Okay. Next. Internal fertilization. Internal fertilization. When fertilization take place inside of the female body, inside of female body, when fertilization take place inside of female body, inside of female body. Examples: seed like gymnosperms. Guys, you can see seed take place in gymnosperm and angiosperm, both. So seed formation take place in both of these plants, gymnosperms and angiosperms, while angiosperms covered seed inside of the fruit, while in the case of gymnosperms naked seeds do not cover with anything. So that is the reason internal fertilization take place inside of the female body. And examples are seeds, seed bearing plants like gymnosperm, cycas, pinus, thuja biota, roxburghii, etc. angiosperms and terrestrial animals also. What about the terrestrial animals? What about the terrestrial animals? Which animals? Which animals? Which animals? Astha Paridube, Krishna Verma, Nitish, good bachche, sabhi bachcho ne bahut acche se comment diya, bahut achhi baat. And the next thing is zygote. The combination of haploid male and female gamete. Basic thing is that N plus N is equal to 2N. Science is not a knowledge of large definitions. Science is the knowledge of concept. So the concept is N and N is equal to 2N. It means male gamete, which is sperm, which is haploid in nature, female gamete, which is ova, also haploid in nature, both combines together and form zygote, which is 2N diploid in nature. So the combination of haploid male, haploid female and form diploid zygote. Okay. So can you tell me the number of chromosomes in male human zygote? Can you tell me the number of chromosomes in human zygote? Anyone else who can tell me the number of human zygote? Chromosome number. We know that in sperm there were 23 number of chromosome, in ova again 23, then zygote consists 46 number of chromosome. So that is the reason it is diploid. Okay, now it is clear. In parasite and green algae, the zygote form has thick cell wall. Look here, it is very important concept. In parasite, green algae, thick wall to oppose unfavorable condition, and we know that the thick wall is called cyst. The thick wall is called cyst. That is why to protect them from unfavorable condition. Okay, so you can note here, then we will move further. Now the next concept, haplontic, diplontic, haplodiplontic, three important terms.
three important terms for your examination: first, second, and third. Haplontic. Haplontic means assume this is a life cycle of an organism N and 2N. Okay, if an organism covers N and 2N alternately in its whole life, then the maximum life period will be N, haploid in nature. So, they called as haplontic nature. While in the case of diplontic, here 2N is more than N. While in the case of haplodiplontic, in the case of haplodiplontic, both have same life cycle. Time period are same. Okay? Time period is same. So, in haplontic, N is more and 2N is less. While in diplontic, 2N is more and N is less. While in the case of haplodiplontic, both are same. So, what are the examples? Haplontic, green growth like Chlamydomonas, Volvox, Spirogyra. Okay, green growth, Chlamydomonas, Volvox, and Spirogyra. So, in these organisms, zygote formed with the help of meiosis, and the spores mature to form haploid body structure. So that is the reason it was questioned for your examination. It is very important for the examination. Chlamydomonas, Volvox, Spirogyra, Alga can produce haplontic spores, and the process is called meiosis, and that is the reason they have haploid bodies structure. Okay guys, due to electricity problem there was some interruption. So now it is clear. So let's observe. In diplontic plant like gymnosperm and angiosperms, through the process of mitosis, so they have diploid body structures. Nitish, Astha, Pari, Krishna. Okay, now haplodiplontic. What about the haplodiplontic? Haplodiplontic, bryophytes and pteridophytes, they have mitosis. Okay, so they have diploid sporophyte. So, the question is, which organism produce haploid spores? This, Chlamydomonas, Volvox, Spirogyra, Alga, through the process of meiosis. Which organisms produce diploid spores through mitosis? So, gymnosperm, angiosperm, they have diploid body structure. While haplodiplontic, both are equal, then bryophytes and pteridophytes, they have mitosis,
to mature to diploid spores. Okay. Embryogenesis. So the next concept is embryogenesis. The process of development of embryo. The process of development of embryo is called embryogenesis. Basic concept. Zygote turns into embryo. We will talk the steps between zygote to embryo during the sexual reproduction of human being. Okay, so the concept is embryogenesis. So the process, zygote turns to embryo, and the process is called embryogenesis. Okay. Oviparous and viviparous. What about the oviparous? We know that egg laying organism, one word answer. Egg laying organism are called oviparous. Egg laying organisms are called oviparous. And what are the examples of oviparous? Like fishes, amphibians, reptiles, and monotherms. These organisms can produce calcareous egg, so they are called oviparous. While in the case of viviparous, what about the viviparous? Viviparous organisms are those organisms which can birth their young ones, which can produce child, which can birth their young ones. So viviparous are those organisms which can produce their child, which can birth their child. Okay. Now there are some exceptions also. Some egg laying vertebrate, this is very important for the examination, egg laying vertebrate. Egg laying vertebrate, some organisms, every vertebrata can produce their child, but some exceptions also. So the exceptions are Prototheria. Prototheria is the category of vertebrata. Prototheria is the category which can produce egg. Anyone who can tell me the examples of egg laying mammal? Who can tell me the example of egg laying mammal? Okay. The example of egg laying mammal is Echidna. Echidna. Ant eater, it is found in Australia, and it is totally depend on different types of the ants and different insects. So that is called ant eater Echidna, which belongs to Prototheria. Okay, and Prototheria, Metatheria, Theria, there were different types of the categories, and we know that different organisms can produce incomplete child also. So they are called Metatheria, like kangaroo. They have a specific pocket in their stomach region. So this is called marsupium, and that is the reason they are called marsupial organisms. And it was also an important question for the examination. Marsupial bag is found in kangaroo and opossum. They produce undeveloped child, and they can put their children in their jacket, where mammary gland are present to provide them nutrition. Okay. So these placental creatures perform embryogenesis inside of the female body. Okay. So that is the reason the organisms are categorized as oviparous and viviparous. So that is the reason. Now I hope you are very clear about the viviparous and oviparous organisms, Prototheria, Metatheria organisms. Okay, good. Paridube, Echidna, Dimple Pandey, Platypus,
गुड गाइज, डकबिल प्लेटिपस, डकबिल प्लेटिपस, एक्चुअली डकबिल प्लेटिपस विच इज एक्सटिंक्ट एंड एकिडना इज फाउंड इन ऑस्ट्रेलिया. ओके ओके गाइज, लेट्स मूव प्रोटोथीरिया मेटाथीरिया. सो द नेक्स्ट टॉपिक इज पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस इन फ्लावर. आस्था, आई नेवर हर्ड अबाउट द प्रोटोमेटाथीरिया. या आस्था, इट इज, थैंक यू बेटा. प्रोटोथीरिया एंड मेटाथीरिया देर आर ऑल्सो कॉन्सेप्ट. ओके, दैट इज वाई आई एम टेलिंग अबाउट प्रोटोथीरिया एंड मेटाथीरिया. ओके, सो पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस इन फ्लावर. वॉट इज पोस्ट फर्टिलाइजेशन? द फर्स्ट थिंग इज, वॉट इज पोस्ट फर्टिलाइजेशन? सो फर्टिलाइजेशन, प्री फर्टिलाइजेशन एंड पोस्ट फर्टिलाइजेशन. सो द कॉन्सेप्ट इज वेरी क्लियर. द इवेंट्स बिलोंग्ड विद बिफोर फर्टिलाइजेशन आर कॉल्ड प्री फर्टिलाइजेशन, लाइक फ्लावरिंग, फॉर्मेशन ऑफ गैमेट, पॉलिनेशन, एवरीथिंग ना, प्री फर्टिलाइजेशन. While the case of fertilization, the phase of fertilization when zygote form, that is called the event of fertilization, and all event after the fertilization, event after the fertilization is called post fertilization. So after fertilization, what happen in plants? First, after zygote development, the stamens, sepals and petals of flower thumble off, means they are thumble off, they are dried out. In a few plants like tomato, brinjal, here you can see I am talking about this. In tomato, brinjal, sepals continue with fruit. Here sepals are continue with fruit. The zygote forms in embryo, ovule turns into seed. And it was very important question for the exam. Zygote turns to embryo. Embryo form with the help of zygote and seed form with the help of ovule. And ovary forms to fruit, which is called pericarp. In our next class, we will talk about these topics very clearly and in a detailed way. So the time is over for this class. So guys, very very thank you for being with me. Like, share and comment also, and subscribe the channel also. Okay, so thank you to all of you. You can note these things from here. We will talk about these topics in our next class. So guys, bye bye for today. हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का ऑनलाइन संकल्प में स्वागत है. ठीक, आपकी पहली क्लास जो थी
वो हो चुकी है आपकी बायो की। अगर हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है तो कमेंट बॉक्स में यस लिख के रिप्लाई करें, ठीक है। गुड इवनिंग सभी को, आप लोग जल्दी से जुड़ जाएं। दीक्षा, खुशी, नीतीश, पल्लवी, कृष्णा, राजेश, सभी बच्चों को गुड इवनिंग, ठीक है। अगर आप सभी लोग पिछली क्लास में प्रेजेंट थे बच्चों, तो हमने बात किए थे क्वालिटेटिव प्रॉपर्टी की। उस क्वालिटेटिव प्रॉपर्टी में हम आप बात कर रहे थे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट की, ठीक है। कुछ बातें हमने आपको डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट के बारे में बताई थी, तो उसी का हम लोग क्या करते हैं, क्विक रिवीजन ले लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक। हम लोग जो बात कर रहे थे बच्चों वो थी हमारे लिए डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, इन्हीं की बात कर रहे थे जिसको हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे थे बच्चों डेल्टा टी एफ से। तो हमने वहां पे आपको फ्रीजिंग पॉइंट की डेफिनेशन बताई थी। डेफिनेशन ये बताई थी द टेम्परेचर एट विच लिक्विड्स कन्वर्टेड इनटू सॉलिड इज नोन एज फ्रीजिंग पॉइंट। ये एक बेसिक सी डेफिनेशन थी हमारे लिए फ्रीजिंग पॉइंट्स की। हम लोगों ने वाटर के लिए पढ़ा था कि वाटर की जो फ्रीजिंग पॉइंट थी वो 0 डिग्री सेल्सियस यानी 273 केल्विन थी। आदित्य कुमार बेटा जल्दी से जुड़िए, ठीक। हमने एक कर्व भी पढ़ा था, अगर याद हो लोगों को, हमने ये कर्व बनाया था। इस कर्व में हमने ये टेम्परेचर मान लिया था बेटा, और ये हमने माना था प्रेशर या वेपर प्रेशर। फिर हमने एक फेज इसमें मानी थी, ये फेज, ये हमारे लिए बच्चों सॉलिड फेज थी। ये क्या थी, सॉलिड फेज। तो वेपर प्रेशर हम सॉल्यूट और सॉल्यूशन के लिए ग्राफ खींचे थे, तो ये वेपर प्रेशर ऑफ क्या था, सॉल्वेंट था। अगर याद हो पिछली क्लास में हम ये सब कुछ बता चुके हैं, बस एक क्विक रिवीजन दे रहे हैं। और ये वेपर प्रेशर ऑफ सोल्यूशन का कर्व था, वेपर प्रेशर ऑफ सोल्यूशन का कर्व था, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारे लिए टेम्परेचर आया था बेटा, जो यहाँ पे हमने टेम्परेचर ऑब्जर्व किया था वो टी नॉट था। ये क्या था हमारे लिए, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट। ये टेम्परेचर हमारे लिए क्या था, ये था हमारे लिए फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन। तो अगर ध्यान से देखें बच्चों तो टी नॉट की वैल्यू जो है वो टी से ज़्यादा है। टी नॉट की वैल्यू क्या है, टी से ज़्यादा है। इसका सीधा सा मतलब है कि यहाँ क्या हो रहा बेटा, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हो रहा। फ्रीजिंग पॉइंट सोल्यूशन बनाने पे क्या हो रही है, डिक्रीज कर जा रही है, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो फिर हमने कहा था कि जो डेल्टा टी एफ होगा वो इक्वल हो जाएगा बच्चों टी नॉट माइनस टी के लिए। इसे थोड़ा सा करेक्ट कर लेंगे, शायद हम कल टी माइनस टी नॉट लिख के चले गए थे, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है इसे क्या करें आप लोग करेक्ट कर लें। टी नॉट माइनस टी होगा ये, ठीक है बेटा। सॉल्वेंट माइनस क्या होते हैं, सोल्यूशन, सॉल्वेंट का ज़्यादा है सोल्यूशन का कम है, ठीक। अगर फॉर डाइल्यूट सोल्यूशन की हम बात करेंगे बच्चों, क्योंकि हमें जो पढ़ने हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी सिर्फ और सिर्फ डाइल्यूट सोल्यूशन के लिए पढ़ने, तो फॉर डाइल्यूट सोल्यूशन डेल्टा टी एफ जो होते हैं बच्चों वो प्रपोर्शनल होते हैं मोलालिटी के। किसके प्रपोर्शनल होते हैं बच्चों, मोलालिटी के। तो जब हम प्रोपोर्शनलिटी हटाते हैं तो वहाँ पे एक कांस्टेंट यूज करते हैं जिसका नाम होता है के एफ, और के एफ को हम लोग कहते हैं क्या है बच्चों, के एफ को कहते हैं मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट, या फिर इसी का नाम होता है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट या फिर क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, ठीक है। तो ये बातें हम लोगों ने यहाँ तक कर ली थी, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसके आगे बढ़ते हैं, जो हमें बात करनी है एक्चुअल में। ये फॉर्मूला सबका हो गया था, अब ध्यान से देखें बेटा, इसी पे हमें प्रॉब्लम्स भी बहुत सारी करनी है। अभी हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था वो ये था कि डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू
एफ इंटू मोलालिटी, ठीक है। अच्छा, मोलालिटी को हम क्या लिख सकते हैं? मोलालिटी को लिख सकते हैं ना डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट इंटू कैपिटल डब्ल्यू। तो जब बच्चों हम यहां से डेल्टा टी एफ लिखते हैं तो वो हो जाता है के एफ इंटू डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई एम इंटू कैपिटल डब्ल्यू। इस फॉर्मूले को नोट कर लें, इस पे हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। जिन बच्चों का हो जाएगा ये फॉर्मूला यस लिख के बताएं ताकि हम कुछ सवाल कर सकें। गुड इवनिंग अभिषेक जायसवाल बाबू, अमन कुमार सिंह बेटा गुड इवनिंग, खुशी गुप्ता बेटा गुड इवनिंग, आप सभी जुड़ गए हैं। तो अगर हो गया है बेटा तो ये भी बता दें, यस लिखें ताकि हम लोग आगे बढ़ें। हाँ, सबका हो गया है, ठीक है। एक सवाल से हम लोग शुरुआत करते हैं, एकदम बेसिक सा सवाल है, एनसीईआरटी का ही ये सवाल है बच्चों। तो जिन लोगों के पास एनसीईआरटी की बुक है वो ओपन करके देख सकते हैं। सवाल हमारे लिए ये है बेटा, 45 ग्राम ऑफ एथिलीन ग्लाइकोल जिसका फॉर्मूला होता है C2H6O2 इज मिक्स्ड विथ 600 ग्राम ऑफ वाटर। क्या होता है बच्चों? 600 ग्राम ऑफ वाटर, ठीक। देन कैलकुलेट, देन कैलकुलेट फॉलोइंग, क्या क्या हमें बताना है इसमें बेटा ये देख लें। पहली चीज जो हमें बतानी है वो है डेल्टा टी एफ। डेल्टा टी एफ का मतलब क्या है बच्चों? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। सेकेंड चीज हमें जो बतानी है इसमें वो है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन, क्लियर। एक इन्फॉर्मेशन हमें दे रखी है के एफ वाटर, के एफ वाटर कितना है बच्चों हमारे लिए 1.86 केल्विन केजी पर मोल। तो जल्दी से बच्चों ये सवाल नोट करें फिर हम लोग इसे करते हैं। अनुराग गुड इवनिंग बेटा, ये एनसीईआरटी का सवाल है, आप एनसीईआरटी खोलकर भी देख सकते हैं। जिन बच्चों ने सवाल नोट कर लिए होंगे, जिनका हो गया होगा वो खुद से अप्रोच करें, और जिन बच्चों को नहीं समझ में आ रहा कैसे हम अप्रोच करें वो अपने मोबाइल की तरफ ध्यान से देखें ताकि हम चीज़ों को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकें। देखो बेटा, जब भी हमें कोई सवाल करना हो, क्या करना हो, जब भी हमें कोई सवाल सॉल्व करने हो तो हमेशा क्या करते हैं, हम पहले गिवन इन्फॉर्मेशन को नोट करते हैं। सबसे पहले जो जो इन्फॉर्मेशन दे रखी है उन्हें लिख लो। तो देखो ध्यान से, कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन दे रखी है हमें बेटा? स्मॉल डब्ल्यू दे रखा था, स्मॉल डब्ल्यू कितना दे रखा है हमारे लिए 45 ग्राम, ठीक। कैपिटल डब्ल्यू भी दे रखा है, कैपिटल डब्ल्यू क्या है हमारे लिए? वेट ऑफ सॉल्वेंट, वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना है हमारे लिए बच्चों? वो है 600 ग्राम, क्लियर है, ठीक। की एफ वाटर का दे रखा है, वो कितना है हमारे लिए? 1.86 डिग्री सेल्सियस केजी पर मोल। अच्छा, अब ध्यान से देखो, पहली चीज हमसे पूछ क्या रही है बच्चों? हमसे पूछ रही है डेल्टा टी एफ। तो डेल्टा टी एफ इक्वल टू क्या होते हैं? के एफ इंटू डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई एम इंटू कैपिटल डब्ल्यू, यही होता है ना बच्चों? अभी हमने ये फॉर्मूला आपको लिखवाया था, डायरेक्टली अप्लाई कर देते हैं। तो डेल्टा टी एफ, के एफ क्या है हमारे लिए बच्चों? 1.86 इंटू डब्ल्यू क्या है बेटा हमारे लिए? 45 इंटू 1000 डिवाइडेड बाई कैपिटल डब्ल्यू कितना है बच्चों? 600। अच्छा, एक चीज हमें कैलकुलेट करनी होगी, ये एम, एम निकालने के लिए बच्चों हमें क्या करना होगा? एथिलीन ग्लाइकोल हमारे पास है ना,
उस एथिलीन ग्लाइकोल का हमें मोलर मास पता होना चाहिए। तो हमने फॉर्मूला इसीलिए आपको मेंशन कर दिया था कि C2H6O2 जो होता है वो एथिलीन ग्लाइकोल होता है। क्या होता है हमारे लिए? C2H6O2 जो होता है वो एथिलीन ग्लाइकोल है। अब इसका मोलर मास आप निकाल लें, दो कार्बन है तो 12 × 24, 6 हाइड्रोजन, और ये हमारे लिए क्या हो गया बच्चों? 32। तो सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएंगे? 62 ग्राम। एम की वैल्यू मिल गई 62। अब बच्चों जल्दी से हमें सॉल्व करके आप डेल्टा टी एफ की वैल्यू बता दें, हम इंतज़ार कर रहे हैं। 2984 ने डायरेक्टली जवाब ही दे दिया है, 270.95 केल्विन। बाकी बच्चों का भी हम इंतज़ार कर रहे हैं बेटा। हमें डेल्टा टी एफ की वैल्यू बताएं, डेल्टा टी एफ कितना निकल के आएगा? वेटिंग फॉर योर आंसर, कैलकुलेशन ही करना है बच्चों। पल्लवी सिंह का जवाब सही आया, पहले का है 2.2 केल्विन। सही है बेटा, बहुत बढ़िया। डेल्टा टी एफ की जो वैल्यू आ जाएगी बच्चों वो हमारे लिए आ जाएगी 2.2 केल्विन। क्या आएगी हमारे लिए बच्चों? वो हो जाएगी 2.2 केल्विन। इसे जब आप सॉल्व करेंगे ना, देखें 00 से 10 से 10 कैंसिल कर लें, ये हो जाएंगे 15 × 3 = 45 और 15 × 4 = 60। ये चार हैं तो ये क्या हो गए हमारे लिए बच्चों? 25। 25 × 3 = 75 होता है, 62 से आप डिवाइड कर दें। जब 62 से डिवाइड करके 1.86 में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा बेटा 2.2 के। बहुत से बच्चों के जवाब आए हैं, दीक्षा वर्मा के आए हैं, खुशी गुप्ता के आ गए, नीतीश चौरसिया के। तो देखो पहला पोर्शन हमारा हो गया, डेल्टा टी एफ कितना हो गया बच्चों? 2.2 केल्विन। ठीक, अब देखें दूसरा पार्ट हमसे क्या पूछा था। दूसरा पार्ट हमसे फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन पूछा था। तो डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू हो जाएंगे टी नॉट माइनस टी, यही होंगे ना, टी नॉट माइनस टी होंगे। ठीक, तो ध्यान से डेल्टा टी एफ कितना है बच्चों हमारे लिए? 2.2। टी नॉट क्या है बच्चों? टी नॉट हमारे लिए है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट। सॉल्वेंट क्या है हमारा? पानी है, और पानी की फ्रीजिंग पॉइंट यानी वाटर की फ्रीजिंग पॉइंट क्या होते हैं? 0 °C। तो बच्चों ये हमारे लिए क्या हो जाएंगे? 0 °C माइनस टी। तो टी इक्वल टू क्या हो गया? माइनस 2.2 °C। जिन बच्चों ने केल्विन में जवाब दिए उसको भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं, डिग्री सेल्सियस है। आप केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करें? 273 माइनस 2.2 कर दें। तो जब सॉल्व करेंगे बच्चों तो 270.8 केल्विन आएगा। कुछ बच्चों ने हो सकता है 273.16 या 15 लिया होगा, तो आपकी मर्जी है, आंसर इसी के अप्रॉक्स में आएगा। सही है खुशी, आपके जवाब सही है। क्लियर है सभी को? सही है पल्लवी, तुमने वो माना होगा, इसको 0.15 या 0.16 भी मान लिया हो आगे 2.73 के बाद। बी कहाँ बेटा? बी का ही आंसर है, सेकेंड या बी कह लें जो आप कहें। कितने लोगों को समझ में आया? जल्दी से यस लिखे कमेंट बॉक्स में, फिर हम अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। जिन बच्चों को समझ में आया वो कमेंट बॉक्स में यस लिखें, फिर हम अगले सवाल की तरफ मूव करते हैं। चले क्लियर है बच्चों को? ठीक है, अगला सवाल है, उसे नोट करते हैं। मोलालिटी ऑफ अ नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट इन नाइट्रोबेंजीन इज 0.25 मोलल।
ड्यू टू विच डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट इज ऑब्जर्व्ड टू बी 2 degrees Celsius, then calculate value of Kf. जल्दी से इसे नोट करें बेटा और इसके हमें आंसर दें, हम इंतजार कर रहे हैं। वेटिंग फॉर योर आंसर। सवाल में लगभग लगभग सभी इंफॉर्मेशन दे रखी है, अगर ध्यान से देखें तो हमें मोलालिटी वो दे रखे हैं। बच्चों मोलालिटी कितनी है? मोलालिटी है हमारे लिए 1/4 कहें, या फिर इसे आप कह सकते हैं 0.25। डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट डेल्टा टी एफ कितना है? वो है 2 डिग्री सेल्सियस। तो फॉर्मूला तो सबको पता है ना बच्चों, डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू के एफ इन टू एम। तो के एफ की वैल्यू बताएं कितना आएगा। सही है, डेल्टा टी एफ जो है हमारे लिए वो कितना है, 2 डिवाइडेड बाई 1/4। तो ये कितने हो जाएंगे, 2 × 4 यानी 8। 8 होंगे तो डिग्री सेल्सियस में लिखना है तो डिग्री सेल्सियस में, केल्विन में लिखना है तो केल्विन में। तो ये हो जाएंगे केल्विन केजी पर मूल। ठीक है अनुराग, सही है बेटा, 8 केल्विन केजी पर मूल आएंगे। सब कुछ दे रखा था सवाल में, अगर ध्यान से देखें तो मोलालिटी दे रखी थी, 0.25 मोलल सोल्यूशन है। फिर हमसे पूछ रहा है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो दे रखा है कि 2 डिग्री सेल्सियस है, तो हमसे क्या पूछ रहा, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट पूछ रहा। तो डायरेक्टली हम यही वाला फॉर्मूला यूज करेंगे और सॉल्व करके हम क्या कर देंगे, आंसर बता देंगे। ठीक, अमन कुमार सिंह, चले ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ, मूव करते हैं। हमने फॉर्मूला क्या बताया था आपको, फॉर्मूला बताया था कि डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू होते हैं बच्चों के एफ इंटू मोलालिटी, जहाँ पे के एफ को हमने क्या डिफाइन किया था, के एफ के लिए हमने कहा था कि ये कहलाता है हमारे लिए मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट। क्या कहलाते हैं बच्चों, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट, या फिर इसी का नाम होता है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। नाम क्या होते हैं बच्चों, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। दोनों इन्हीं के एफ को ही कहते हैं, जो आप कह रहे हैं अपने सुविधा अनुसार। ठीक है, तो हमें इस मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट या क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट के बारे में डिटेल में पढ़ना है, तो हेडिंग दे दें हमारे लिए मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट, हेडिंग दे दें बेटा मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट। ठीक, देखिए जब भी हमें किसी कांस्टेंट को पढ़ना होता है, तो पढ़ने का सबसे आसान तरीका होता है कि देखो वो कांस्टेंट कहाँ यूज हुआ था। तो अगर इस कांस्टेंट को हम चेक करना चाहें तो ये कांस्टेंट हमने यूज किया था जब हम प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में निकाल रहे थे। तो क्या करो, के एफ की वैल्यू यहाँ से निकालो, देखो क्या आ रही, तो के एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएंगे, डेल्टा टी एफ बाई एम, यही होंगे ना।
जब भी हमें किसी प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को डिफाइन करना होता है, जब भी हम चाहते हैं कि हम क्या करें, किसी प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को डिफाइन करें, तो अगर कोई भी यूनिट या कोई भी इसमें पैरामीटर्स अगर हम यूनिट ले सकते हैं तो उसको हम यूनिट ले लेते हैं। जैसे मोलालिटी ऑफ सोल्यूशन को हम वन ले सकते हैं, जब हम मोलालिटी ऑफ सोल्यूशन को वन ले लेंगे तो के एफ की वैल्यू डेल्टा टी एफ के बराबर हो जाएगी। तो फिर हम इसे डिफाइन कर सकते हैं, द डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट इज फॉर वन मोलल सोल्यूशन इज ऑलवेज इक्वल टू द मोलल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट। अगर मोलालिटी की वैल्यू हम वन ले लें बेटा, तो हम चाहें तो इस मोलल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट को डिफाइन कर सकते हैं। कैसे डिफाइन करेंगे, द डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट फॉर वन मोलल ऑफ एक्वस सोल्यूशन या वन मोलल ऑफ सोल्यूशन इज ऑलवेज इक्वल टू मोलल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट। ठीक है, तो यही हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशंस में नोट भी करेंगे, तो लिख लेते हैं, पहले मेंशन कर लेते हैं यहाँ पे। जैसे मान लेते हैं कि हमने सोल्यूशन की मोलालिटी क्या ली बच्चों, सोल्यूशन की मोलालिटी हमने वन ले ली। जब हमने सोल्यूशन की मोलालिटी वन ली तो हमें ये देखने को मिला कि जो डेल्टा टी एफ है वो हमारे लिए के एफ के बराबर हो गया। ठीक, तो इसको हम डिफाइन ऐसे कर सकते हैं, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट फॉर वन मोलल सोल्यूशन इज ऑलवेज इक्वल टू मोलल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट। मोलल डिप्रेशन कॉन्स्टेंट नोट कर लें बेटा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसे जल्दी से नोट करें, ठीक है बच्चों, हो गया सबका। तो हम इसके यूनिट की बात करें, जल्दी से यस लिखे जिन बच्चों का हो गया है। ठीक है, अनुराग सोनकर का हो गया, बाकी बच्चों का भी उम्मीद है कि हो चुका होगा। ठीक, एक तो देखो यार, के एफ निकालने का ये तरीका कि हमें क्या पता, मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट पता और मोलालिटी पता हो तो हम इससे के एफ निकाल लेंगे। पिछले वाले सवाल में हमने यही तरीका यूज किया था। दूसरा जो तरीका होता है के एफ निकालने का, वो डायरेक्ट एक फॉर्मूला ही है, तो वो देख लें कैसे निकालते हैं। अगर हमें कभी के एफ निकालना हो बेटा, तो उसके लिए फॉर्मूला यूज करते हैं, मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट इंटू गैस कॉन्स्टेंट इंटू फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट स्क्वायर डिवाइडेड बाई 1000 इंटू डेल्टा एच फ्यूजन। ठीक है बच्चों, ये हम यूज करते हैं। के एफ इज इक्वल टू क्या हो जाते हैं, एम। एम क्या है हमारे लिए, एम है मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट। ठीक, आर हमारे लिए क्या है, आर हमारे लिए गैस कांस्टेंट। तो आर की वैल्यू या तो हम यूज करेंगे 8.314 या फिर हम यूज करेंगे 2। 8.314 या 2 कब यूज करेंगे, ये सब कुछ डिपेंड करेगा बच्चों डेल्टा एच फ्यूजन पे। अगर डेल्टा एच फ्यूजन जूल पर मोल में दे रखे हो तब हम लोग R की वैल्यू यूज करेंगे 8.314, और यदि वो कैलोरी पर मोल में दे रखे हों तो फिर हम लोग R की वैल्यू यूज करेंगे 1.98 या फिर 2 यूज कर लेंगे, कैलकुलेशन आसान हो जाएंगे हमारे लिए। ठीक, बाकी क्या बचा, टी नॉट। तो टी नॉट हमारे लिए फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्वेंट, जो भी सॉल्वेंट हो उसकी फ्रीजिंग पॉइंट है।
ठीक, फ्रीजिंग पॉइंट जब भी यहाँ लेंगे हम किस में लेंगे, केल्विन में लेंगे, कभी भी हम डिग्री सेल्सियस में नहीं लेंगे, नहीं तो वाटर के लिए ये वैल्यू जीरो आ जाएगी। ठीक है, इस पर आज तक कभी सवाल नहीं पूछे गए, ये फॉर्मूला सिर्फ एनसीईआरटी में एक कॉर्नर में लिख के छोड़ दिया है। अच्छा, कभी कभी हो सकता है कि डेल्टा एच फ्यूजन की जगह वो लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन यूज कर दें, क्या करें, लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन यूज कर देंगे। तो याद रखेंगे डेल्टा एच फ्यूजन जो होता है वो पर मोल होता है, लेकिन जो लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होते हैं वो पर ग्राम होते हैं। तो मोलर मास से हमें क्या करना होगा बच्चों, मल्टीप्लाई करना होगा, लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन में एम से मल्टीप्लाई कर दो। तो जब अगर सवाल में लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन दिए होंगे और हमें के एफ कैलकुलेट करना होगा, तो फिर के एफ इज इक्वल टू हो जाएंगे, एम से एम तो कैंसिल हो जाएंगे। देखो डेल्टा एच फ्यूजन की जगह अगर तुमने एल एफ इंटू एम रखा तो एम से एम ऊपर नीचे से कैंसिल, तो ये हो जाएंगे आर इंटू टी नॉट स्क्वायर डिवाइडेड बाई 1000 इंटू लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। ठीक, हम लोग क्या यूज करेंगे, लैटेंट हीट ऑफ फ्यूजन यूज करेंगे। तो ये भी नोट कर लें, कभी सवाल नहीं पूछा लेकिन हो सकता है एमसीक्यू सवाल आजकल के ट्रेंड हो गए हैं, उनमें ये पूछ सकते हैं कि अब कैलकुलेट करने के कौन कौन से तरीके हो सकते हैं। कि अब क्या है हमारे लिए, मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट है। अगर साइड बुक्स वगैरह देखेंगे तो एक आध क्वेश्चन हमें मिल जाते हैं, नहीं तो एनसीईआरटी में कोई भी सवाल के एफ कैलकुलेट करने के लिए इन फॉर्मूलों पे नहीं दिए हैं, एक भी नहीं है, 56-57 सवाल हैं पूरे एनसीईआरटी में सॉल्यूशन चैप्टर में। चले अगली बात करते हैं यूनिट की, जहां से क्वेश्चंस पूछ ले जाते हैं कभी कभी 1 मार्क्स के। तो यूनिट क्या होगी डेल्टा टी एफ की, या के एफ की यूनिट हमें पढ़नी है, डेल्टा टी एफ की नहीं, यूनिट ऑफ के एफ मोलर डिप्रेशन कांस्टेंट के। तो जिसकी यूनिट निकालनी होती है, तरीका हम पहले ही बताएं, उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखो, बाकी पैरामीटर को क्या करो तुम राइट हैंड साइड में लिख दो, उनकी यूनिट्स नोट कर दो यहाँ पे। तो के एफ के लिए क्या हो जाएंगे, डिग्री सेल्सियस, मोलालिटी की क्या होती है मोलल, तो डिग्री सेल्सियस मोलल भी हो सकते हैं बच्चों, डिग्री सेल्सियस मोलल की जगह अगर हम चाहें तो लिख सकते हैं मोल पर केजी, केजी यहां चले आएंगे, तो ये हो जाएंगे डिग्री सेल्सियस केजी पर मोल। तो ये भी क्या है, के एफ की यूनिट है, या डिग्री सेल्सियस की जगह केल्विन लिख लो, तो केल्विन केजी पर मोल हो जाएंगे। तो इन तीनों यूनिट में से कोई भी यूनिट वो यूज करके दे सकते हैं क्वेश्चन में, हमें तीनों याद रखने हैं। वैसे भी यूनिट हमने केबी के लिए बताया था, केबी के लिए यूनिट जो था वो क्या था, यही था सेम, डिग्री सेल्सियस केल्विन, या डिग्री सेल्सियस केजी पर मोल, या फिर केल्विन केजी पर मोल था, सेम वही है। डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट में एक छोटी सी चीज और बची है हमारे लिए पढ़ने के लिए, कभी कभी सवालों में हमसे वो क्या करते हैं कि पूछ लेते हैं मोलर मास ऑफ सॉल्यूट क्या है। एक सवाल अभी हमें कराने हैं, उससे पहले हम क्या करते हैं, एक फॉर्मूला आपको डिराइव करके दे देते हैं, ताकि आसानी से जब भी हमें मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालने हो तो हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो बच्चों अगली हेडिंग दे दें, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, अगली जो हेडिंग है वो है हमारे लिए मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। तो ये देखें डेल्टा टी एफ इज इक्वल टू, अभी हमने पढ़ा था ना, के एफ इंटू डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई एम इंटू कैपिटल डब्ल्यू, हमें इसी एम की तो वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो इस एम को क्या करो राइट हैंड लेफ्ट हैंड साइड में लेके चले जाते हैं, और डेल्टा टी एफ को क्या करते हैं हम लोग राइट हैंड साइड में ट्रांसफर कर देते हैं। तो एम इक्वल टू क्या हो जाएंगे बच्चों, एम इज इक्वल टू हो जाएंगे के एफ इंटू
डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई डेल्टा टी एफ इंटू कैपिटल डब्ल्यू। ये हमारे लिए क्या है, मोलर मास निकालने का तरीका है। एम जो है हमारे लिए बच्चों वो है मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, और सॉल्यूट कौन सा, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। जल्दी से नोट करें इसे, फिर एक सवाल करते हैं इस पर। हो गया सभी का, तो एक सवाल नोट करें। ठीक है, पल्लवी का हो गया, खुशी का भी हो गया। चलिए बेटा एक सवाल है, नोट करते हैं, ये भी एनसीईआरटी का ही सवाल है, ठीक है, लिख लें। क्वेश्चन जो है, 1 ग्राम ऑफ नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट इज डिजॉल्व इन, इज डिजॉल्व इन बेंजीन, ड्यू टू विच फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सोल्यूशन डिक्रीजेस बाय 0.4 केल्विन, देन कैलकुलेट मोलर मास ऑफ सॉल्यूट। क्या हमें दे रखा है बेटा, जो हमें केएफ दे रखे हैं वो है हमारे लिए 5.12 केल्विन केजी पर मोल। तो जल्दी से सॉल्व करके हमें एम की वैल्यू बताएं, हम आपके आंसर का इंतजार कर रहे हैं बच्चों, जल्दी से बताएं। ये सवाल है, आपके एनसीईआरटी का ही सवाल है। चले बच्चे, अभी हमने फॉर्मूला बताया था ना, डायरेक्टली आप उस फॉर्मूले पे पुट करके भी आप सवाल कर सकते हैं, हो जाएंगे, ठीक है। ठीक है, देखिए फॉर्मूला हमने क्या लिखा था, अभी हमने फॉर्मूला देखो प्रीवियस पेज पे लिखा था बच्चों, देखो यही लिखा है ना, एम इज इक्वल टू क्या, के एफ इंटू डब्ल्यू इंटू 1000 डिवाइडेड बाई डेल्टा टी बी इंटू कैपिटल डब्ल्यू।
सब कुछ तो दे रखा है सवाल में। पल्लवी, अगर सवाल पूछना होगा बेटा तो नंबर है आप सभी के पास, आप उस पर हमें क्या करें, व्हाट्सएप मैसेज कर दें, आपको रिप्लाई मिल जाएंगे। और जहाँ एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता होगी हम बता देंगे, आप कॉल कर लेंगे तो चीज़ें आपको एक्सप्लेन भी कर दी जाएंगी। ये सभी के लिए है बेटा, ठीक। तो हमें यही फॉर्मूला यूज करना है बच्चों, तो हम ये फॉर्मूला यूज कर देते हैं। तो जब ये फॉर्मूला यूज करेंगे तो क्या क्या रखना होगा, देखो फॉर्मूला क्या है हमारे लिए, हमें एम निकालना है, तो एम इज इक्वल टू है के एफ इंटू डब्लू इंटू थाउजेंड डिवाइडेड बाई डेल्टा टी एफ इंटू कैपिटल डब्लू। के एफ जो है वो कितना है, 5.12 है बच्चों। डब्लू कितना है हमारे लिए, 1 है। देखो 1 ग्राम ऑफ नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट है, कितने ग्राम में डिजॉल्व कर रहे हैं इसको, अच्छा ये हमने देना शायद भूल गए, 50 ग्राम लिख लेना बेटा, 50 ग्राम ऑफ बेंजीन, सॉरी फॉर दैट, इसलिए आपके आंसर नहीं आ रहे थे। ये 50 ग्राम होगा बेटा, 50 ग्राम बेंजीन में हमने डिजॉल्व किया उसके लिए सॉरी, ये 50 ग्राम है, ध्यान दे दें, ये कैपिटल डब्ल्यू की वैल्यू है। इंटू थाउजेंड डिवाइड, अच्छा डिप्रेशन देखो बेटा कितने का हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है 0.4 केल्विन का, तो ये हो गया 0.4 इंटू कैपिटल डब्ल्यू कितना है बच्चों, 50 है, जीरो से जीरो कैंसल, ये कितने हो गए 200। तो बच्चों जल्दी से हमें सॉल्व करके इसका आंसर दे दें, हम इंतज़ार कर रहे हैं। एक है 5.12 इंटू 200 डिवाइडेड बाई 0.4, वेटिंग फॉर योर आंसर। अनुराग जल्दी बताओ, पल्लवी बेटा आंसर दो जल्दी। ये 200 नहीं होगा बेटा, थोड़ा सा 20 होगा देख लेंगे, इसीलिए कैलकुलेशन बहुत लेंदी आ रही थी, ये 20 हो जाएंगे। अच्छा 20 करेंगे तो देख लें कितना आ रहा, ऊपर नीचे से हम चाहें तो डेसिमल हटा सकते हैं बेटा, तो जब डेसिमल हटाएंगे तो ये हो जाएंगे 51.2 इंटू 2 या फिर 20 लिखें डिवाइडेड बाय 4, तो 4 5 जा 20, आजकल होता है ना 5 2 जा 10, कैरी बिकम 1, 5 1 जा 5 और 1 6, और ये 5 5 जा 25, कितने बच्चों के 256 ग्राम आए, बहुत बच्चों के जवाब आ गए। अनुराग एक बार आंसर चेक कर लो बेटा, 256 आ रहे हैं, पल्लवी के सही हैं, 5 5 25, हाँ बेटा 256 आएंगे, चेक कर लें आप। अनुराग एक बार और, नीतीश चौरसिया सही है बेटा, नीतीश चौरसिया का भी जवाब सही है। नोट कर लें जिन बच्चों का नहीं हुआ है, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक, देखिए बेटा हमने 3 कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ी, एक पढ़ी हमने रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, दूसरी कॉलिगेटिव हमने पढ़ी कौन सी, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, तीसरी हमने पढ़ी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। तो आखिरी की दोनों जो है एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट और डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट से कुछ छोटी छोटी मगर मोटी बातें करते हैं, ठीक है, क्योंकि उनसे सवाल अच्छे बनते हैं, तो ध्यान देंगे छोटी छोटी मगर मोटी बातें करेंगे। पहली चीज, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं बस देख लें, सेम सॉल्वेंट हो अगर बेटा, क्या हमारे लिए सेम सॉल्वेंट, तो ये बताएं केबी की वैल्यू ज्यादा होगी या केएफ की वैल्यू ज्यादा होगी, केबी की वैल्यू ज्यादा होगी या केएफ की वैल्यू ज्यादा होगी बच्चों। ये कुछ नोट्स हैं जो आपको नोट करने हैं, अगर सेम सॉल्वेंट है हमारा तो केबी की वैल्यू ज्यादा होगी कि केएफ की वैल्यू ज्यादा होगी, ये बताएं। अभी जवाब नहीं मिला किसी का, ये अपने पढ़ें, ये कॉन्सेप्चुअल बातें हैं बेटा,
इन्हें तो हमें हर हाल में सीखना है, जो हम अगले 5 मिनट तक बातें करेंगे। बहुत अच्छे अच्छे सवाल इन पे बनते हैं। केबी, पल्लवी सिंह का जवाब आया है केबी। बाकी बच्चे, यार देखो यार, कोई केएफ ना जवाब दे देगा, क्योंकि दो ही ऑप्शन है, तुम्हारी संख्या ज्यादा है। मुझे पता था नीतीश चौरसिया। बाय द वे, नीतीश चौरसिया का सही है, केएफ की वैल्यू ज्यादा होती है केबी से। ये कॉमन सेंस से भी बता सकते थे। नहीं पल्लवी, केबी का ज्यादा नहीं होता बेटा, केएफ का ज्यादा होता है। अब हम बता दे रहे हैं कैसे। एक तो आपके पास डाटा ही है। अगर हम पानी की बात करें तो पानी के लिए केबी की जो वैल्यू है वो है हमारे लिए 0.52। लेकिन इसी वाटर के लिए बेटा, जब हम केएफ की वैल्यू लिखने जाते हैं तो वो अप्रॉक्स होती है 1.86। तो यहां से भी देख सकते हैं केएफ की वैल्यू क्या है। सेम सॉल्वेंट अगर कोई भी हो तो सेम सॉल्वेंट के लिए हमेशा केएफ की वैल्यू क्या होगी, केबी से ज्यादा होगी। उसके पीछे रीजन होता है, जो हमने फॉर्मूला आपको बताया था ना, केबी इक्वल टू क्या था, एम इंटू आर इंटू बॉइलिंग पॉइंट, ये इंटू है बेटा, का स्क्वायर डिवाइडेड बाई एम इंटू, एम नहीं था यहां पे, 1000 था। थाउजेंड इंटू डेल्टा एच वेपराइजेशन, ये था। और जब हम केएफ की बात कर रहे थे बच्चों, तो केएफ के लिए क्या था, ये एम इंटू आर इंटू टीएफ का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 1000 इंटू डेल्टा एच फ्यूजन, यही था ना। इसमें चेक करें, डेल्टा एच वेपराइजेशन और डेल्टा एच फ्यूजन में डेल्टा एच वेपराइजेशन की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है, जिसकी वजह से हमें क्या होती है, केबी की वैल्यू जो मिलती है ओवरऑल हमेशा कम मिलती है, और केएफ की वैल्यू सेम सॉल्वेंट के लिए ज्यादा होती है। पहली चीज। दूसरी चीज याद रखें, कभी कभी हमें अच्छे सवाल जब वो बनाते हैं तो कुछ वो ऐसे बना के देते हैं, हमें सेम सोल्यूशन दे देंगे। क्या दे देंगे बच्चों, हमें सेम सोल्यूशन। ये थोड़ा सा हैंग कर रहा है, तो इसको हम हटा के दोबारा शुरू करते हैं। ठीक, देख लेते हैं अगर हो जाए, इसी पे 2 मिनट की बात है। अगर बेटा सेम सोल्यूशन दे दें, ठीक है, सेम सोल्यूशन, सेम सोल्यूशन में वो हमसे क्या कहेंगे कि वो हमसे डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आपको दे देंगे, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट आपको दे देंगे, और कहेंगे कि एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बताओ क्या होगा। आपको क्या करेंगे, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट दे देंगे कि वो एक्स है, और आपसे पूछेंगे कि एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट है क्या होगा। तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, अगर इनमें से देखो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट दे दिए हैं या फिर एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट दे दिए हैं, या इन दोनों में से कोई एक दे के दूसरा हमसे पूछ रहे हैं, तो देखो करने का तरीका क्या होगा। हम क्या करते हैं, चीजों को थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे। यहां देख लेते हैं, हम रेशियो ले लेते हैं बेटा। देखो डेल्टा टी एफ बाई डेल्टा टी बी इक्वल टू क्या हो जाएंगे, डेल्टा टी एफ की जगह हम लोग लिख लेंगे के एफ इंटू मोलालिटी डिवाइडेड बाई, यहां क्या हो जाएंगे के बी इंटू मोलालिटी, ये होंगे ना, अगर सोल्यूशन सेम है तो। अब ध्यान से देखें, अगर सोल्यूशन हमारा सेम है बच्चों, तो फिर उसकी मोलालिटी भी तो सेम होगी। अगर सोल्यूशन सेम है तो मोलालिटी क्या होगी, सेम होगी। तो ऊपर नीचे से मोलालिटी कैंसल हो गई, तो बचा क्या हमारे लिए, हमारे लिए बचा डेल्टा टी एफ बाई डेल्टा टी बी इज इक्वल टू के एफ बाई के बी। इस फॉर्मूले को हम याद रखेंगे। एक सवाल हम आपको होमवर्क के तौर पे दे रहे हैं, तो जल्दी से नोट कर लें इसे। ठीक है, एक सवाल है, जल्दी से इसे नोट करें, फिर हम सवाल लिखवा दे रहे हैं आपको। सवाल लिख लें बेटा, सवाल इधर है। फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ एन एक्वस सोल्यूशन इज -1.5 डिग्री सेल्सियस, देन कैलकुलेट
बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सेम सोल्यूशन। सवाल देख लें क्या है, फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ एन एक्वस सोल्यूशन इज -1.5 डिग्री सेल्सियस, ये 5 है बच्चों। देन कैलकुलेट बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सेम सोल्यूशन, क्या क्या हमें दे रखे हैं, हमें केएफ दे रखे हैं वाटर के लिए, केएफ जो है वाटर के लिए वो है 1.86, और बच्चों जो केबी है वाटर के लिए वो है 0.52 केल्विन केजी पर मोल। क्या है हमारे लिए, केल्विन केजी पर मोल। ये क्वेश्चन है, आपको करके आने हैं घर से, जल्दी से इसे नोट कर लें। ये जो हमने फॉर्मूला बताया उसी पे होगा बेटा। क्या है रॉक श्रीवास्तव, तो ये सर बॉयल्स ओवर मीन, दोबारा लिख दें ताकि जल्दी से हम आपको बता दें, समय कम है थोड़ा जल्दी करें। रॉक श्रीवास्तव, चलिए बाकी बच्चे इसे नोट कर लिए हैं ना, वो यस लिखें जल्दी से कमेंट बॉक्स में। देखिए आज की क्लास में बेटा बस इतना ही, बाकी बातें हम लोग अगली क्लास में करेंगे। बाकी बातें क्या, हमने 3 कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़ ली है, हमें एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी और पढ़नी है जिसका नाम है ऑस्मोटिक प्रेशर। अगर आपने ध्यान दिया हो तो अब तक हम वही नॉन वोलाटाइल सॉल्यूट्स ले रहे थे जो आयन्स में ब्रेक ना हो, या जिनमें एसोसिएशन या डिसोसिएशन के केस देखने को न मिलते हो। जैसे हम कल की क्लास ऑस्मोटिक प्रेशर खत्म करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, वेंट हॉफ फैक्टर पढ़ेंगे। वेंट हॉफ फैक्टर्स उन सॉल्यूट्स के लिए डिफाइन होते हैं जिनके आयन्स ज़्यादा मिलने लगते हैं, या तो वो एसोसिएट होने लगते हैं या कम भी मिलने लगते हैं जब वो एसोसिएशन का केस दिखाते हैं। ठीक है, तब तक के लिए आप सभी को बाय, गुड नाइट। अगली क्लास आपकी फिजिक्स की है तो उसके लिए तैयार रहिए, पढ़ते रहिए, और ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स और भी इसमें जुड़ सकें। ठीक है बच्चों, फिर कल मिलते हैं। हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। माई सेल्फ अमित पांडे, वेलकम्स टू ऑनलाइन संकल्प।
कैसे हैं सभी लोग? जल्दी से जुड़ जाइए बच्चों, फिर आगे की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं हम लोग। गुड इवनिंग पल्लवी, अमन गुड इवनिंग बेटा, नीतीश गुड इवनिंग, खुशी गुड इवनिंग, गुड इवनिंग अनुराग। जैसा कि मैं देख रहा हूँ कई सारे बच्चे जुड़ रहे हैं। अनूप गुड इवनिंग, आयुष नमस्ते बेटा। ठीक है, जैसा कि मैं देख रहा हूँ कई सारे लोग जुड़ चुके हैं। ठीक है, तो मैं अपनी क्लास स्टार्ट करता हूँ फिजिक्स की। पिछली क्लास की बात करें बच्चों, तो पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू एन इलेक्ट्रिक डाइपोल। इसके बारे में हमने तीन केसेस पढ़े थे। दो केसेस तो हमने उसी तरीके से कैलकुलेट किए थे, एक एक्सियल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट किया था ड्यू टू एन इलेक्ट्रिक डायपोल, और दूसरा हमने इक्वेटोरियल पॉइंट पे कैलकुलेट किया था। तीसरा हमने एक जनरल पॉइंट पर भी आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट करके दिखाई थी। ठीक है, ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट थी जो हमने आपको पिछले लेक्चर्स में बताएं। आज हम लोग अपने नए टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। उस टॉपिक का नाम है बच्चों इलेक्ट्रिक डायपोल इन अ यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड, इन अ यूनिफॉर्म एक्सटर्नल फील्ड, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों। तो जल्दी से अपने नोटबुक पेन ले लीजिए, ठीक है, फिर हम अपनी पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रिक डायपोल इन अ यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, ये अपना नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों। ओके, संतोष कुमार यादव गुड इवनिंग, गुड इवनिंग संतोष। अर्णव यादव, रोशनी मौर्या गुड इवनिंग, नवनीत सिंह आप कैसे हैं सर? हम अच्छे हैं बेटा, आप लोग कैसे हैं? आप लोग भी अच्छे हैं। ऋषिराज जुड़ गए, गुड इवनिंग। पीयूष गुड इवनिंग। चलिए, कई सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। तो टॉपिक आपको हमने लिख दिया है इलेक्ट्रिक डायपोल इन अ यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जिसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। ओके, तो लेट्स स्टार्ट करते हैं इसको। सबसे पहले बच्चों जो जो टॉपिक में लिखा है वही वही हम लोग करते जाएंगे। मतलब अगर इसमें करना क्या है, इसमें यही करना है कि अगर मैं किसी इलेक्ट्रिक डायपोल को किसी यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में पुट करूं तो उसको क्या होगा, उसका बिहेवियर कैसा होगा, इसी के बारे में हमें स्टडी करना है। ओके, चलो, तो सबसे पहले यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लो। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को बेसिकली हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये देखो मैंने लाइन्स बना दिया आपको, ये हमने लाइन्स दिखा दी। ये लाइन्स बेसिकली बच्चों आपको यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रही हैं। यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड को हमने बच्चों कैपिटल ई से डिनोट कर दिया। और अगर मैं बात करूँ ये लाइन्स की, तो ये लाइन्स किधर की तरफ डायरेक्टेड है? इनसाइड द प्लेन डायरेक्टेड है, नॉर्मली डायरेक्टेड है, नॉर्मल टू द प्लेन, ये इनसाइड डायरेक्टेड है कुछ इस तरीके से बच्चों। ये फील्ड लाइन्स कुछ इस तरीके से इनवर्ड डायरेक्टेड है, बट वी कैन नॉट ड्रा अ लाइन इनवर्ड डायरेक्शन, इसलिए हमने इसको क्या किया, ऐसे डिनोट कर दिया। ठीक है, बट अगर आपसे कोई पूछे कि फील्ड किधर है, तो इनवर्ड डायरेक्टेड है नॉर्मली। ठीक है, ओके, अब क्या करेंगे बच्चों, अब हम इसमें एक इलेक्ट्रिक डायपोल रखेंगे। चलो इसमें एक इलेक्ट्रिक डायपोल रखते हैं, देखते हैं क्या होता है। ये मान लो बेटा कोई इलेक्ट्रिक डायपोल है, ये कोई इलेक्ट्रिक डायपोल है, इसका नाम दे देते हैं, इसका नाम हमने बच्चों ए बी दे दिया, इसका नाम बच्चों हमने ए बी दे दिया। ठीक है, इसके चार्जेस बेटा माइनस क्यू एंड प्लस क्यू है,
इसके चार्जेज माइनस क्यू एंड प्लस क्यू है, और इसकी जो डायपोल लेंथ है बच्चों हमने 2L एज्यूम कर ली है। ठीक है, हमने डायपोल को कैसे रखा है, ये डायपोल की एक्सिस है बच्चों, ये डायपोल की एक्सिस है, हमने कुछ इस तरीके से रखा है कि डायपोल की एक्सिस इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ थीटा एंगल फॉर्म कर रही है। ठीक है, डायपोल की एक्सिस इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ थीटा एंगल फॉर्म कर रही है, सबटेंड कर रही है। ठीक है, हमने इसको ऐसे रखा है, ओके। ठीक है, इतनी बात समझ में आई, चलिए। ठीक है, विशाल अभी हमारे साथ जुड़े हैं, गुड इवनिंग विशाल। अब देखिए यहां पर होगा क्या बच्चों, इतना हमने किया, अब देखो यहां पर हो क्या रहा है। तो देखो बेटा, ये प्लस क्यू चार्ज है, आप खुद बताओगे क्या होगा, जब प्लस क्यू चार्ज है, एक पॉइंट चार्ज है, इस चार्ज को जब आप किसी यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो ये फील्ड क्या करेगा इस पे, जैसे देखो ये कोई चार्ज है बेटा प्लस क्यू, इसको आपने क्या किया, किसी फील्ड ई में सब्स्टिट्यूट किया, तो आप हमें यह बताओ कि यह फील्ड इस चार्ज में क्या करेगी, यह फील्ड इस चार्ज में क्या करेगी, एक फोर्स अप्लाई करेगी बच्चों इस पे, ये क्या करेगी, एक फोर्स अप्लाई करेगी, यह फील्ड इस चार्ज पर एक फोर्स अप्लाई करेगी, और उस फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा, रिप्लाई कीजिए लाइव चैट में, कमेंट कीजिए, इस फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा। हाँ, अमन ने जैसा बताया, अमन यादव ने, कि फील्ड के डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। आयुष ने कहा टॉर्क अप्लाई होगा, वेरी गुड बेटा, फोर्स लगेगा, ठीक है। और भी बताया अनूप ने, अर्णव ने भी बताया कि सर फोर्स लगेगा, फोर्स लगेगा बेटा, हाँ फोर्स लगेगा, बट इस फोर्स का मैग्नीट्यूड कितना होगा आप लोग ये बताइए। हाँ क्यू ई होगा, हम अर्णव यादव ने जैसा बताया कि क्यू ई होगा, वेरी गुड बेटा, Q इंटू कैपिटल ई होगा, नीतीश ने भी बताया, आयुष ने भी बताया, रोशनी का भी आंसर आ चुका है, Q इंटू ई होगा बेटा, वहां पर स्मॉल ई नहीं होगा, वो कैपिटल ई होगा, इस बात का आप लोग ध्यान देना, आपने कमेंट में स्मॉल ई लिखा है बेटा, वो स्मॉल ई नहीं कैपिटल ई होगा, इस बात का ध्यान देना। तो कितना फोर्स लगेगा, एफ इजकल टू क्यू ई फोर्स लगेगा, एफ इजकल टू क्यू ई फोर्स लगेगा। ठीक है बच्चों, तो देखो इस पर फोर्स लगा कितना, पॉजिटिव चार्ज है ना, पॉजिटिव चार्ज है, तो इन द डायरेक्शन ऑफ फील्ड फोर्स लगेगा, एफ इजकल टू क्यू ई लगा। सिमिलरली बच्चों, इस नेगेटिव चार्ज पे भी फोर्स लगेगा इस फील्ड ई के कारण, बट किस डायरेक्शन में लगेगा, ई के अपोजिट लगेगा, ई के अपोजिट लगेगा, ये भी एफ ही लगेगा, इसका भी मैग्नीट्यूड क्यू ई के इक्वल ही होगा। ठीक है बच्चों, तो अगर मैं इन दोनों फोर्सेस की बात करूं बच्चों, तो इन दोनों फोर्सेस की कहानी कुछ इस तरीके से दिख रही है, एक फोर्स आपका एफ ये लग रहा है, और दूसरा फोर्स एफ आपका ये लग रहा है, ये दोनों फोर्स इस डायपोल पे लग रहे हैं। ठीक है, ये डायपोल पे लग रहे हैं दोनों फोर्स, ये दोनों फोर्स डायपोल पे लग रहे हैं बच्चों। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, ये दोनों फोर्स बच्चों मैग्नीट्यूड में इक्वल है, These are equal in magnitude and opposite in direction. ठीक है, And also they are parallel to each other. Also they are parallel to each other. ये दोनों parallel भी हैं, ये forces magnitude में equal है, direction में opposite है, और parallel भी हैं। तो such type of forces form a couple. ये क्या करेंगे, एक couple बना लेंगे, क्या करेंगे, एक couple form करेंगे। ठीक है, जिसके कारण क्या लगेगा, एक torque लगेगा, जिसके कारण एक टॉर्क लगेगा। ठीक है बच्चों, ओके, क्या लगेगा, टॉर्क लगेगा, और वो टॉर्क क्या काम करेगा बच्चों, वो टॉर्क क्या काम करेगा, वो टॉर्क इस डायपोल को रोटेट कराकर इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाने का प्रयास करेगा। वो टॉर्क क्या करेगा, इस डायपोल को रोटेट कराकर इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाने का प्रयास करेगा, ये काम है इस डायपोल का। ठीक है बच्चों, फिर से मैं बता दे रहा हूं, हमारे पास एक इलेक्ट्रिक डायपोल है जिसका नाम हमने ए भी दिया, इसके चार्जेज माइनस क्यू और प्लस क्यू है। ठीक है, डायपोल लेंथ हमने 2L लिया, हमने इस डायपोल को एक यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में थीटा एंगल पे प्लेस कर दिया। ठीक है बच्चों,
अब जैसा कि आपने खुद बताया कि सर ये प्लस क्यू चार्ज है, तो इस चार्ज पर ये फील्ड एक फोर्स लगाएगा जिसका मैग्नीट्यूड क्यू ई होगा और इन द डायरेक्शन ऑफ फील्ड अप्लाई करेगा, ठीक है। उसी तरीके से आपने बताया कि सर माइनस क्यू पे भी तो फोर्स लगेगा, उसका भी मैग्नीट्यूड क्यू ई होगा बट अपोजिट टू द फील्ड ई होगा, अपोजिट टू द फील्ड ई होगा। तो जैसा कि देख रहे हो बच्चों, यहाँ डायपोल पे दो फोर्सेस लग रहे हैं, एक फील्ड के डायरेक्शन में लग रहा है, एक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। दोनों फोर्सेस मैग्नीट्यूड में इक्वल है, डायरेक्शन में अपोजिट है, साथ ही साथ पैरेलल है। सच टाइप ऑफ फोर्सेज आर कॉल्ड कपल ऑफ फोर्सेज, उनको कपल ऑफ फोर्सेज करते हैं। और ये कपल ऑफ फोर्सेज क्या करेंगे, एक टार्क प्रोड्यूस करते हैं, उस टार्क का नाम देंगे बच्चों रीस्टोरिंग टार्क। उस टार्क को हम लोग बोलते हैं रीस्टोरिंग टार्क, जिसके बारे में आपने क्लास 11th में पढ़ा होगा। रीस्टोरिंग टार्क लगता है और ये रीस्टोरिंग टार्क क्या करेगा, ये इस डायपोल को रोटेट कराकर इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाने का प्रयास करेगा। यह इस डायपोल को रोटेट कराकर इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाने का प्रयास करेगा, ठीक है, ओके। अनुराग्नि भी कहा रोटेट करेगा, वेरी गुड बेटा। चलो तो जब ये रोटेट कराएगा बच्चों, तो इस रीस्टोरिंग टार्क की वैल्यू कितनी लग रही है, कितने टार्क से ये रोटेट कर रहा है या रोटेशनल मोशन कर रहा है, ये देखते हैं। नेक्स्ट पेज मैं ले लेता हूं। रीस्टोरिंग टार्क Restoring torque acting on dipole, in external electric field E, ठीक है। तो जैसा कि आपको बताया बच्चों, टार्क को किससे डिनोट करते हैं, टार्क को हम लोग टाउ से डिनोट करते हैं, टार्क को टाउ से डिनोट करते हैं। और टार्क की डेफिनेशन क्या होती है बताइए, टार्क टाउ इज इक्वल टू क्या होता है, कमेंट कीजिए लाइव चैट में। आयुष उपाध्याय ने बताया टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट बेटा, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस लिखोगे, यानी क्या लिखते हो, आर क्रॉस एफ लिखते हो, ये लिखते हो इन वेक्टर फॉर्म आर क्रॉस एफ, ये लिखते हैं, ये टॉर्क की डेफिनेशन होती है, ठीक है। बट यहां पर हम लोग बात करेंगे तो टॉर्क क्या हो जाएगा, टाउ इज इक्वल टू फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन चार्जेस, ये होगा। तो जैसा कि आप देख रहे हो बच्चों, फोर्स कितना लग रहा है, एफ लग रहा है, इन दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखो प्रीवियस पेज पे, देख रहे हो ये डिस्टेंस 2L है, ये एंगल थीटा है बच्चों, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कुछ आपकी ये हो जाएगी ना, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये होगी। तो अगर ये देखो ये डिस्टेंस 2L है, इसका हाइपोटेनस 2L है, ये एंगल थीटा है, तो बोलो ये परपेंडिकुलर की वैल्यू कितनी होगी, बताओ ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, बताइए। हाँ 2L साइन थीटा होगी, जैसा कि ऋषिराज मिश्रा ने कहा है, ओके बेटा 2L साइन थीटा होगी, ये 2L साइन थीटा हो जाएगी। परपेंडिकुलर डिस्टेंस पता चल गई, पुट कर दो, देखो कितना टॉर्क लग रहा है, एफ इंटू 2L साइन थीटा ये आ गया, और एफ की वैल्यू आपका क्यू ई के इक्वल है बच्चों, तो हो जाएगा क्यू ई इंटू 2L साइन थीटा, ओके। चलो
इसको थोड़ा और सॉल्व कर दो, टाउ इज इक्वल टू, अगर मैं क्यू और टू एल को साथ ले लूँ तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्यू इंटू टू एल मल्टीप्लाइड बाई ई साइन थीटा हो गया। और जैसा कि आप सभी लोगों को पता है क्यू इंटू टू एल जो होता है किसके इक्वल होता है, पी के, दैट इज डाइपोल मोमेंट पी के इक्वल होता है। देयरफॉर टॉर्क इज इक्वल टू क्या लिखोगे आप, टॉर्क इज इक्वल टू आपका आएगा पी ई साइन थीटा आएगा, क्या आएगा पी ई साइन थीटा आएगा। तो जब आप किसी इलेक्ट्रिक डायपोल को किसी यूनिफॉर्म एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो उस पर टाउ इज इक्वल टू पी ई साइन थीटा टॉर्क लगेगा, जो काम क्या करेगा, जो डायपोल को रोटेट कराकर इन द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लाने का प्रयास करेगा। कई सारे बच्चों ने जवाब दिया, वेरी नाइस सर, ठीक है, थैंक यू सर। अमृत सर का आया हुआ अर्नव क्यू साइन थीटा टू एल साइन थीटा ऋषिराज अर्नव टॉर्क, ठीक है बेटा, सभी का आया अक्सर, जवाब आप लोगों का बिल्कुल सही है। तो इतना टॉर्क लगेगा बच्चों, ठीक है। अगर मैं इसको वेक्टर फॉर्म में लिखूं तो वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखूंगा, इन वेक्टर फॉर्म, इन वेक्टर फॉर्म, इन वेक्टर फॉर्म जब आप लिखोगे तो इसको क्या लिख दोगे, टाउ इज इक्वल टू, जैसे आप जानते हो बाय डेफिनेशन ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट, बाय डेफिनेशन ऑफ वेक्टर प्रोडक्ट होती है बच्चों ए क्रॉस बी इज इक्वल टू होता है ए बी साइन थीटा इंटू एन कैप होता है, ये होता है ना, ए क्रॉस बी की जो वैल्यू होती है ए बी साइन थीटा इंटू एन कैप होती है, ठीक है। अगर यहीं पे मॉड लगा दोगे तो ये पूरा भी मॉड हो जाएगा, एन कैप यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, वन होता है, तो ये बेसिकली ए बी साइन थीटा आ जाता है, ये ना आता है, ठीक है। तो अगर आप इसको इसी तरीके से लिखोगे तो टाउ इज इक्वल टू क्या लिख दोगे, पी क्रॉस ई लिख दोगे, पी क्रॉस ई लिख दोगे, ये इसका वेक्टर फॉर्म हो गया, टाउ इज इक्वल टू पी क्रॉस ई हो गया, ठीक है बच्चों, पी क्रॉस ई, वेरी गुड। पीयूष ने बताया, पीयूष काजल, हाँ टार्क पी क्रॉस ई होगा, ठीक है बेटा, ओके। ठीक है, टार्क का काम भी पता चल गया। अब चलिए मैं एक चीज आपसे फिर पूछूंगा, अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए ही है। अब बताओ बेटा ये टार्क कब मैक्सिमम होगा, टाउ की वैल्यू कब मैक्सिमम होगी बच्चों, रिप्लाई फास्ट। पीयूष ने कहा 90 डिग्री पे, वेरी गुड बेटा, आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगर मैं डायपोल को कुछ ऐसे रख दूं बच्चों, देख रहे हो ये आपका यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, आपने क्या किया डायपोल को कुछ ऐसे रख दिया, ठीक है, हमने क्या किया डायपोल ए बी को इसके परपेंडिकुलर रख दिया फील्ड के, तो एंगल कितना बन गया 90 डिग्री बना ना, एंगल आपका 90 डिग्री बना, ठीक है। तो इस सिचुएशन में देख लो टाउ इज इक्वल टू क्या फार्मूला है, पी ई साइन थीटा है, यही फार्मूला निकल के आया। तो फॉर टाउ मैक्स, मैं इसकी मैक्सिमम वैल्यू पता करना चाहता हूं कि कब टॉर्क मैक्सिमम लगेगा। तो जब टाउ मैक्सिमम की बात करोगे बच्चों तो पी और ई ये दोनों आपका कांस्टेंट है, पी और ई इन दोनों की वैल्यू कांस्टेंट है, ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड हमने लिया है पहले से ही, और पी डायपोल मोमेंट है जो कि पहले से ही कांस्टेंट है। तो बेसिकली टाउ किस पे डिपेंड कर रहा है, टाउ डिपेंड्स ऑन थीटा, टाउ डिपेंड्स ऑन थीटा, या बेसिकली कह दो टाउ डिपेंड्स ऑन साइन थीटा। जैसे जैसे साइन थीटा चेंज होता जाएगा, ठीक है, उस तरीके से आपका टॉर्क भी चेंज होता जाएगा। और सभी को पता है कि साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू की बात किया जाए तो कितनी होती है, प्लस वन होती है, साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू प्लस वन हो जाएगी। उस सिचुएशन में आपका टाउ मैक्स कितना आ जाएगा, टाउ मैक्स इज इक्वल टू आ जाएगा पीई के इक्वल आएगा, कितने के इक्वल आएगा, पीई के इक्वल आएगा।
इतना मैक्सिमम टॉर्क लगेगा। ठीक है बच्चों, ओके। अब एक बात हमें और बता दो, व्हाट इज द एसआई यूनिट ऑफ टाउ? टाउ का एसआई यूनिट क्या होगा? एसआई यूनिट ऑफ टाउ न्यूटन मीटर। राग श्रीवास्तव का जवाब आया न्यूटन मीटर, वेरी गुड। इसका एसआई यूनिट होगा बच्चों न्यूटन मीटर, न्यूटन मीटर यही इसका एसआई यूनिट होगा, या इसी को प्यार से क्या बोलते हैं, जूल बोलते हैं, यही आपका जूल है। न्यूटन मीटर लिखिए चाहे जूल लिखिए, दैट इज द एसआई यूनिट ऑफ टाउ। ओके, जैसा कई सारे बच्चों का जवाब आया, ऋषि का, अनुराग का भी आ गया, छवि का भी आ गया, नीतीश का भी आ गया, रॉक का भी आ गया, कई सारे बच्चों ने पहले से जवाब दिया, पीयूष का भी आ गया, विशाल कुशवाहा का भी आ गया। तो मैं देख रहा हूँ सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, ये जान के मुझे बेहद खुशी हुई। ठीक है, वन न्यूटन मीटर की वैल्यू वन जूल के इक्वल होती है। ठीक है, वन न्यूटन मीटर वन जूल के इक्वल होता है। ओके, चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये कंप्लीट हो गया, ये कंप्लीट हो गया। ठीक है, एक क्वेश्चन ले लेते हैं बच्चों, इस पे एनसीईआरटी का ये आपका एक क्वेश्चन है। एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर 1.10 यानी क्वेश्चन नंबर 10 है बेसिकली एनसीईआरटी का। ठीक है, इसमें बोला गया है कि एन इलेक्ट्रिक डायपोल विद डायपोल मोमेंट 4×10⁻¹ कूलम। एन इलेक्ट्रिक डायपोल विद डायपोल मोमेंट, विथ डायपोल मोमेंट 4×10⁻¹ कूलम मीटर इज अलाइंड एट 30 degrees, इज अलाइंड एट 30 degrees, इज अलाइंड एट 30 degrees विद द डायरेक्शन ऑफ, विद द डायरेक्शन ऑफ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड जिसका मैग्नीट्यूड आपके क्वेश्चन में दिया हुआ 5×10⁴ न्यूटन पर कूलम, 5×10⁴ न्यूटन पर कूलम। कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क एक्टिंग ऑन द डायपोल, कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क एक्टिंग ऑन द डायपोल, मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क एक्टिंग ऑन डायपोल।
ये क्वेश्चन है बच्चों, इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कितना आएगा। ठीक है, आयुष ने कहा है कि 0 या 180 डिग्री पर मिनिमम होगी टॉर्क की वैल्यू। वेरी गुड बेटा, आपने मिनिमम वैल्यू भी बता दी कि टॉर्क की वैल्यू कब मिनिमम होगी। और साथ ही साथ इसका आंसर कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि 10^-4 आ रहा है। -4 आएगा कि +4 आएगा, एक बार कंफर्म हो जाइए। अनुराग ने भी कहा 10^-4, नीतीश का 10^-4, रितेश यादव का भी आया है, ऋषिराज का भी आया हुआ है, हाँ -4 आएगा। ठीक है बेटा, फार्मूला आप जान ही रहे हो, टाउ इज इक्वल टू है पी साइन थीटा, इसे में पुट कर दो, पी आपका दिख रहा है, ये आपका पी हो गया 4 × 10^-9, ई की वैल्यू हो गई 5 × 10^4, साइन 30 हो गया 1/2, जो कि आपका आ गया 10^5, 4 = 20, ठीक है, 20/2 10 हो गया, यानी 10^-4 न्यूटन मीटर आ गया, ये आपका आंसर हो गया। ओके, माइनस आएगा, ठीक है बेटा माइनस ही आएगा। एक और क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, थोड़ा सा इससे हटके है, दूसरा क्वेश्चन। यह बच्चों आपका एक डायपोल है, यह आपका डायपोल है, इसका नाम वही ए बी दे देते हैं, इसका नाम वही ए बी दे देते हैं। यहां पर हमने चार्ज रखा है बेटा माइनस ई, और यहां का चार्ज है प्लस ई, यहां वाला चार्ज है माइनस ई और यहां वाला चार्ज है प्लस ई। इसके कोऑर्डिनेट आपको दिए गए हैं 1, 2, 1, और इसका कोऑर्डिनेट आपको दिया हुआ है 0, 1, 0। यहां पर एक फील्ड प्रेजेंट है, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, जिसकी वैल्यू आपको दी गई है 2i कैप +3j कैप। ठीक है, कैलकुलेट द डायपोल मोमेंट वेक्टर एंड टॉर्क एक्सपीरियंस बाय द डायपोल। क्या कैलकुलेट करना है? कैलकुलेट द डायपोल मोमेंट वेक्टर, द डायपोल मोमेंट वेक्टर एंड टॉर्क एक्टिंग ऑन इट। ये दो चीजें आपको कैलकुलेट करनी है। कैलकुलेट द डायपोल मोमेंट वेक्टर एंड टॉर्क एक्टिंग ऑन इट। ठीक है, बताइए।
तो डायपोल मोमेंट का फार्मूला आपको क्या मिलेगा, डायपोल मोमेंट इज इक्वल टू क्या मिलेगा, डायपोल मोमेंट वेक्टर चाहिए बेटा ना, तो डायपोल मोमेंट वेक्टर, डायपोल मोमेंट वेक्टर अगर मैं इसको P से डिनोट करूं तो P इक्वल टू क्या लिखोगे, Q इंटू डी लिखते हैं ना, D इज द डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, D क्या है वेक्टर फॉर्म में लिखोगे तो D आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आ जाएगा, ठीक है। D आपका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है, चार्ज आपको पता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर पता करो, ठीक है। तो अगर मैं इसकी पोजीशन लिखूं, पॉइंट ए की पोजीशन लिखूं, ये कोऑर्डिनेट है, इसको पोजीशन वेक्टर के टर्म में लिखोगे तो क्या लिखोगे, अगर इसको आप आर वन लिखोगे तो आर वन इक्वल टू क्या लिखाएगा, आई कैप प्लस टू जे कैप प्लस के कैप, और आर टू इक्वल टू क्या लिखोगे, आर टू इक्वल टू आप लिखोगे जीरो आई कैप प्लस जे कैप प्लस जीरो के कैप, ये लिखोगे ना, तो पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा बेटा, माइनस सी से प्लस सी की तरफ होगा ना, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की डायरेक्शन हमेशा इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन की तरफ होती है, तो ये डी हो जाएगा, तो डी फाइंड आउट कर डालो, फाइनल में से इनिशियल पोजीशन माइनस कर दो, बताओ डी कितना आएगा, इसमें से इसको माइनस कर दो, ये आपको डी मिल जाएगा, तो ये आ जाएगा बेटा माइनस आई कैप जे माइनस टू जे दैट इज माइनस जे कैप जीरो माइनस के दैट इज माइनस के कैप, तो ये आ गया बेटा माइनस आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप, ठीक है बच्चों। तो इसको यहीं पे सब्स्टिट्यूट कर दो, e की वैल्यू, चार्ज आपका e है तो e इंटू माइनस आगे मैं लिख दे रहा हूं आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप, ये आ गया, ये आपका डायपोल वेक्टर आ गया। और अनुराग ने जैसा कि आंसर बताया, डायपोल मोमेंट निकाल दिया इन्होंने, इसका मैग्नीट्यूड निकाला, तो मॉड पी आ गया आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप, ठीक है। इसका मैग्नीट्यूड लोगे तो रूट थ्री इंटू ई आ जाएगा, तो रूट थ्री इंटू ई आ जाएगा, ठीक है, रूट थ्री इंटू ई, ये इसका मैग्नीट्यूड आ गया। तो जब मैग्नीट्यूड आ गया बच्चों, तो आप टॉर्क भी कैलकुलेट कर सकते हो, टॉर्क भी हो जाएगा ना, ओके। टॉर्क कैसे निकालोगे, टॉर्क का क्या फार्मूला, टॉर्क टाउ इक्वल टू हो जाएगा पी क्रॉस ई हो जाएगा, पी क्रॉस ई हो जाएगा। तो बस इन दोनों का वेक्टर प्रोडक्ट ले लेना है, या क्रॉस प्रोडक्ट जिसे हम लोग बोलते हैं। पी की वैल्यू है बेटा माइनस ई आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप, माइनस ई आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप क्रॉस टू आई कैप प्लस थ्री जे कैप। तो क्रॉस प्रोडक्ट वेक्टर प्रोडक्ट निकालना सभी को आता है, कर डालो, यही आंसर हो जाएगा आप लोगों का। आई थिंक सभी लोग समझ गए होंगे, चलो बढ़िया। ठीक है, एक जानकारी मैं शेयर करना चाहूँगा आप लोगों के साथ। जैसा कि मैं देख रहा हूँ कई सारे बच्चे जुड़ चुके हैं हमारे साथ, तो जैसा कि एडमिशन भी हमारे यहाँ चालू है ऑनलाइन संकल्प के थ्रू, ऑनलाइन क्लासेस के लिए हमारी आठों ब्रांच पे एडमिशन्स प्रोसेस भी चल रहे हैं। तो जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं तो एडमिशन के लिए आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, और इस समय आप लोगों के लिए ऑफर भी चल रहा है। एनुअल फी मोड पे आपका 20% डिस्काउंट है, और साथ ही साथ मंथली फी पे आपका 10% डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है। तो जल्द से जल्द हमारे साथ जुड़ने का प्रयास कीजिए बच्चों, क्योंकि अभी जो ये क्लासेस लाइव क्लासेस आपको यूट्यूब के थ्रू मिल रही हैं, अगर हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ जाएंगे जल्द से जल्द, तो ये क्लासेज हम लोग संकल्प वेबसाइट जो है हमारी उसके सर्वर के थ्रू प्रोवाइड कराएंगे, यानी जिन जो बच्चों का एडमिशन हुआ रहेगा उन्हीं वही बच्चे इसको देख पाएंगे, ठीक है। तो मेरा यही कहना है आप लोग जल्द से जल्द हमारे साथ जुड़ने का प्रयास कीजिए, ठीक है।
और अब ये चैप्टर देखो बेटा, लगभग 60-70% कंप्लीट हो चुका है, 20-30% ही बचा हुआ है, तो ये जल्द से जल्द चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो प्लस आपको मटेरियल्स डीपीपी और साथ ही साथ टेस्ट सीरीज भी आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी, ये सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। तो इन फैसिलिटी का लाभ लेने के लिए आप जितना जल्दी हमसे जुड़ेंगे उतना आपको ये सारा बेनिफिट आपके आप तक पहुँच पाएगा, ठीक है। तो इस बात का भी आप लोग ध्यान दें। ओके, पीयूष काजल ने कहा सर मॉड में रहेगा, नहीं यहाँ से बेटा जब निकालोगे ना तो ये डायरेक्शन के साथ आएगा, मॉड नहीं रहेगा। हाँ बट अगर यहाँ पे मॉड ले लोगे तब आ जाएगा, तब मॉड में ऐसे नहीं मॉड लेते हैं, पहले आप इसको फाइंड आउट करोगे। कैसे फाइंड आउट करोगे, थोड़ी सी डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी लगाओ, डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी लगाओगे तुरंत आपको मिल जाएगा। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी आपने पढ़ा होगा क्या, इसका डॉट प्रोडक्ट लेना है, डिटरमिनेंट बनाओ, ठीक है। आई कैप, जे कैप, के कैप, पहला जो रो होगा हमने उसमें क्या रखेंगे, यूनिट वेक्टर्स को रखेंगे। दूसरे रो में हम लोग ये जो पहला वेक्टर आपको दिखाई दे रहा है इनमें आई कैप का जो कोफिशियंट है उसको इसके नीचे लिख देंगे, जे कैप का जो कोफिशियंट है बेटा उसको इसके नीचे लिखेंगे, के कैप का जो कोफिशियंट है वन उसको इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट वेक्टर देखेंगे तो नेक्स्ट वेक्टर में आई कैप का कोफिशियंट टू है तो उसको आई कैप के नीचे लिखेंगे, जे कैप का कोफिशियंट थ्री है तो इसको इसके नीचे लिख दिया, यहाँ पर के कैप नहीं है बेटा तो ये जीरो हो गया। अब इसको तो सॉल्व करना आप सभी को आता होगा, इलेक्ट्रॉन का चार्ज रख सकते हैं या ई की जगह, हाँ रख सकते हो, आप रखना चाहो तो रख सकते हो, कोई आप रखना चाहो तो रख सकते हो, नहीं भी रखना चाहो तो भी कोई बात नहीं, उसी तरीके से ई भी लिख दोगे तो भी माइनस नहीं रहेगा। माइनस क्यों नहीं रहेगा बेटा, ये माइनस शुरू से चलता आ रहा है, ये रहेगा यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें माइनस प्लस आएगा तो उसको आप माइनस को अंदर भेज के ब्रैकेट के अंदर एडजस्ट कर सकते हो। ओके बेटा, चलिए हो गया। अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे जिसका नाम है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे, अगला टॉपिक हमारा यही है इलेक्ट्रिक फ्लक्स, ठीक है। तो आज का समय जैसा कि आपको दिख रहा है समाप्त हो चुका है, ठीक है, घड़ी हमारी इशारा कर रही है। तो आज के लिए बच्चों मैं बस इतना ही रहने देता हूँ, ठीक है। और आपसे उम्मीद करता हूँ कि अगर ये वीडियो पसंद आए तो अपने बाकी दोस्तों में, फ्रेंड्स में इसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए, ठीक है। और अपने जो क्वेश्चंस है आप ये जो लाइव चैट में कमेंट चल रहा है, कमेंट सेक्शन है, इसमें आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, ठीक है। और जिन बच्चों के एडमिशन्स हो गए हैं उनके लिए जल्दी हमारे पास एक व्हाट्सएप ग्रुप बनने वाला है, उनमें उन बच्चों को ऐड किया जाएगा, ठीक है। मटेरियल डीपीपी और टेस्ट सीरीज की फैसिलिटी के साथ साथ वो बच्चे उसमें हमसे जुड़ सकते हैं और क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं, ठीक है बेटा। तो आज के लिए मैं बस इतना ही रहने देता हूँ, ठीक है। थैंक यू, गुड नाइट ऑल ऑफ यू।
आप तक कोशिश ये आवाज़ जा रही होगी बच्चों, आप लोग धीरे धीरे जुड़िए हमसे। इमाम अमरीश चतुर्वेदी आप सभी लोगों का ऑनलाइन संकल्प में स्वागत करता हूं। और हम लोग पढ़ रहे थे पिछले क्लास में कि इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का कुछ फार्मूला वगैरह डिराइव कर रहे थे, और आप धीरे धीरे जल्दी जल्दी जुड़े तो हम फिर फार्मूले के डेरिवेशन की तरफ चलते हैं, आपसे फिर चर्चा करेंगे, ठीक है? तो जुड़ जाओ प्यारे बच्चों। और जो भी प्रॉब्लम आपकी बनती है उसे कमेंट के माध्यम से हमारे पास तक शेयर करते रहिए और हम लोग फिर चर्चा करना शुरू करेंगे। बच्चों हम लोग जो कल चर्चा कर रहे थे वो था कि साइन इनवर्स प्लस कॉस इनवर्स दोनों का सम जो था वो पाई बाई टू था। उसी प्रकार से मैंने 3-4 आपको होमवर्क भी दे दिया था। होमवर्क में दिया था कि टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉट इनवर्स एक्स, दोनों मैंने बता दिया था, साइन इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स एक्स इज इक्वल पाई बाई टू, टेन इनवर्स एक्स प्लस कॉट इनवर्स एक्स इज इक्वल पाई बाई टू, ये दोनों मैंने प्रूव करा दिया था। बाकी चारों के लिए हिंट किया था, आशा है कि आप सभी लोग कर डाले होंगे। अगर कर लिए हैं तो मुझे एक बार यस सर बोल करके, अगर चारों का डेरिवेशन आपने किया है तो उन चारों के लिए आप बोलिए यस सर हमने किया है, नहीं किए हो तो मैं फिर बता देता हूँ आपको। जो लोग नहीं कर पाए हैं वो लोग कमेंट से बताएं कि हम नहीं किए हैं, मैं उनका डेरिवेशन अभी का अभी तुरंत करा देता हूँ, ठीक है? बाकी आज और कुछ नई चीज़ें पढ़ना चाह रहे हैं हम लोग। कमेंट नहीं आ रहे हैं, थोड़ा टाइम लग रहा है, चलो धीरे धीरे जुड़ते रहिए। और हम लोग आज सीखेंगे कि कभी जैसे ये हमारे पास एक फार्मूला है, ये आएगा साइन इनवर्स एक्स इज इक्वल टू कोसेक इनवर्स 1/x कैसे होता। इन सभी को सीखने के लिए अगर आप चाहें तो एक मैटर की व्यवस्था सेट कर देता हूँ, उससे भी कर सकते हैं या इनका प्रूफ भी किया जा सकता है। अगर हम यहाँ इसकी वैल्यू बाई वन है इसे पलट दें तो ये कोसेक इनवर्स हो जाएगा, ठीक है? ऐसे ही सबका होता है, रिवर्स में जितने हैं सबका। और किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को जैसे साइन है, साइन इनवर्स एक्स है, तो इसे कोसेक में भी चेंज कर सकते हैं, साइन कॉस टैन सेक, जो आपके पास 6 ट्रिग्नोमेट्रिक इनवर्स फंक्शन होंगे सब में इसे एक्सप्रेस किया जा सकता है। कैसे करेंगे मैं आज आपको वो चीज सिखाता हूं। तो बच्चों अगर आपने कर लिया, अमन ने कहा कि हाँ कर लिए हैं, बहुत अच्छी बात है, अगर कर लिए हो तो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, इसे जुड़ते रहिए लगातार। हाँ तो हम आज इसे सिखाएंगे, ये तो होता है सबका, साइन इनवर्स एक्स को सपोज कर लिया जाए थीटा है, ठीक है, इसे सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कैसे चेंज करेंगे। थीटा सपोज करो, इस साइन को इधर लेकर आओ, साइन थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन इधर लाएंगे एक्स हो जाएगा। और आप इतना जानते हो कि एक्स को हम लोग कभी भी एक्स अपान वन भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं, और लिख सकते हैं तो इससे क्या फायदा होगा, मैं क्या बताना चाह रहा हूं अभी अभी आपको तुरंत पता चले। एक ट्रिग्नोमेट्री, एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लो, राइट एंगल ट्रायंगल अगर बन गया बच्चों तो सपोज करो ये एंगल थीटा है, और जिस एंगल को आपने स्टडी किया है या स्टडी कर रहे हैं आप जिस एंगल की, उसके जस्ट अपोजिट साइड को परपेंडिकुलर कहते हैं, क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर पी कहते हैं, और जिस पर परपेंडिकुलर आपका ये होता है उसे हम लोग कहते हैं बेस, क्या कहते हैं, इसे बेस कहते हैं बच्चों। 90 के जस्ट अपोजिट में हाइपोटेनस होता है, ये कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, जिस एंगल की स्टडी करते हैं उसके जस्ट अपोजिट वाली साइड को परपेंडिकुलर कहा जाता है, इतना समझिए। अगर आप ऊपर के एंगल को स्टडी कर रहे हो तो इसके लिए परपेंडिकुलर ये होगा, बेस ये होगा, हाइपोटेनस ये होगा, तो इस तरह से चीजें आपके पास होंगी। अब इसकी मदद से हम क्या करना चाह रहे हैं, अगर साइन थीटा को देखा जाए, साइन थीटा को हम लोग इतना भी लिखते थे परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस लिखते थे, है कि नहीं? तो इसी फार्मूले, इनमें जो रिलेशन होता है उस रिलेशन की वजह से अगर P और H आपको मालूम हो गया B निकाल सकते हो। आपको पता है ना कि P स्क्वायर प्लस B स्क्वायर मतलब परपेंडिकुलर का स्क्वायर बेस का स्क्वायर जो सम आएगा वो हाइपोटेनस के स्क्वायर के इक्वल होगा। परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस अगर x और 1 मान लिया जाए तो b स्क्वायर की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगा, मैं डायरेक्ट लिखता हूं, p की वैल्यू h की वैल्यू 1 होगी, 1 स्क्वायर माइनस, और p की वैल्यू x होगी, x का स्क्वायर इज इक्वल टू 1 माइनस x स्क्वायर। इस तरह से आपको b मिल जाएगा, b कितना होगा अंडर रूट में, प्लस माइनस नहीं लगाना है, बिना प्लस माइनस का लिखना है, b की वैल्यू जो आएगी अंडर रूट 1 माइनस x, क्योंकि साइड जो होती है ना नेगेटिव नहीं होती, मॉडुलस वैल्यू होती है, इसलिए आपको b को प्लस में ही लेना होगा। जब ये मिल गया ना तो इसे हम पहला नंबर मान लें, इसके अकॉर्डिंग
बाकी सारे के सारे फंक्शन को हम एक्सप्रेस कर लेते हैं। जैसे साइन थीटा से अगर आपको कॉस थीटा पता करना है, साइन थीटा की वैल्यू आपको मिल गई एक्स, कॉस थीटा निकालना है, तुम्हारे पास दो तरीके होंगे। एक तरीका तो जो पहले हम लोग सीख लिए हैं कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू वन, इसमें साइन की वैल्यू एक्स रख करके कैलकुलेट कर लेंगे। अगर आपको ये सब चीजें नहीं पता है तो आप इसमें रख लो, पी की वैल्यू आपने एक्स, एच की वैल्यू वन, और बी की वैल्यू आपने क्या निकाला, अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। ध्यान देना कि अगर कॉस थीटा की जरूरत पड़ गई आपको तो कॉस थीटा के लिए क्या लिखते हैं, बेस बाय हाइपोटेन्यूस लिखते हैं। बेस बाय हाइपोटेन्यूस मतलब वन माइनस एक्स स्क्वायर अपान क्या लिखेंगे, वन, बेस बाय हाइपोटेन्यूस, और इस तरह से क्या लिख देंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर लिखेंगे। ये हमारा हो गया कॉस थीटा। अगर यहां से थीटा निकाला जाए बच्चों तो क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये भी थीटा, ये भी थीटा, इसे दो नंबर मान लो, दो नंबर मान लिए तो कंपेयर अभी सबको लिखते हैं, ये भी थीटा, ये भी थीटा है, इसका मतलब क्या मिलेगा, फ्रॉम वन एंड टू क्या मिला है, ये भी थीटा है और ये भी थीटा है, इसका मतलब अगर ये दोनों बराबर हैं तो ये भी इसके इक्वल होंगे, तो इसका मतलब आपको मिल जाएगा साइन इनवर्स एक्स की वैल्यू जो होगी वो कॉस इनवर्स अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर की इक्वल लिखी जाएगी। ठीक है, ये आपने थीटा सपोज किया हुआ था। तो इसी तरह से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को आप कन्वर्ट कर सकते हो। साइन से कॉस में अगर कभी कन्वर्ट करना हो तो आप इसकी मदद लेंगे, बहुत आसानी से आप इसे लिख पाएंगे। मैं सारा बता देता हूं, अभी साइन थीटा हो गया। अगर टैन थीटा बच्चों निकालने की जरूरत पड़ गई, टैन थीटा इज इक्वल क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस लिखेंगे। परपेंडिकुलर इसमें क्या होगा, हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल बना करके काम करना है। परपेंडिकुलर कितना है, एक्स है, बेस कितना है, अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर है। अगर थीटा निकालना क्या करेंगे, थीटा इज इक्वल टू फिर इसका इनवर्स ले लो, टैन इनवर्स एक्स अपान अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसे आप मान लो सेकंड थर्ड नंबर मान लो। ऐसे सारा लिख लेते हैं, फिर अभी कन्वर्जन किया जाएगा। साइन हो गया, अगर आपको कॉट थीटा निकालना है, कॉट थीटा निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, कॉट थीटा बेस बाय परपेंडिकुलर, बेस बाय परपेंडिकुलर लिखेंगे, और बेस की वैल्यू आपके पास क्या है, अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर है, और परपेंडिकुलर क्या है, एक्स है। अगर आपको थीटा फिर निकालना पड़े तो थीटा इज इक्वल टू कॉट इनवर्स, एक बार इसे पूरा सीख लेते हैं उसके बाद फिर आपको एक लाइन में मैं सिखा दूंगा, और भी किसी भी फंक्शन को कन्वर्ट करना हो इसमें हम लोग एक लाइन में सीख पाएंगे। अगर सेक निकालना है बच्चों, सेक निकालना है, सेक थीटा इज इक्वल क्या लिखते हैं, हाइपोटेन्यूस बाय बेस लिखते हैं, एच बाय बी लिखते हैं, एच कितना है, वन है, बी कितना है, वन माइनस एक्स स्क्वायर है। अगर आपको थीटा निकालना है तो थीटा इज इक्वल टू क्या लिखेंगे, को सेक इनवर्स लिखेंगे, थीटा इज इक्वल क्या लिखेंगे, सेक इनवर्स लिखेंगे, थीटा इज इक्वल टू यहां से सेक इनवर्स लिखना होगा, और सेक इनवर्स किसका, वन बाय रूट ओवर वन माइनस एक्स स्क्वायर। ये हमारा हो जाता है फाइव नंबर। ऐसे सिक्स नंबर भी हम लोग लिखेंगे, आप लिखते रहिए मेरे साथ साथ चलते रहिए। अनुज कुमार, जय श्री राम गुरुजी, रोशनी मौर्य, एस सर, आदित्य, गुड इवनिंग आप सभी लोगों को, गुड इवनिंग, आप सभी लोग जुड़ते रहिए, बहुत अच्छा। तो अभी आप जो बेसिक नाइन्थ क्लास टेंथ क्लास में जो पढ़े हो उसी की जरूरत यहां है, बस इसमें कॉट को इधर लेंगे तो कॉट इनवर्स हो जाएगा, सेक को इधर लेंगे सेक इनवर्स हो जाएगा, टैन को इधर लेंगे टैन इनवर्स। और एक चीज ध्यान देना होगा कि सब में थीटा ही थीटा है, ये भी थीटा है, ये भी थीटा है, और यहां भी हमने थीटा निकाला है, और यहां हमने थीटा सपोज के, सब थीटा है। अगर सब थीटा है तो सबकी वैल्यू सेम होगी, यही कंक्लूजन हम लास्ट में आपको लिखकर देने वाले हैं। तो बच्चों नोट कर लिए होंगे और आगे बढ़ते हैं, एक और बचा है लास्ट में, कोसेक थीटा। अगर कोसेक थीटा निकाला जाए बच्चों तो क्या लिखते हैं, हाइपोटेन्यूस बाय परपेंडिकुलर, हाइपोटेन्यूस की वैल्यू क्या है, वन, और परपेंडिकुलर की वैल्यू कितना है। अगर थीटा की जरूरत आपको पड़ गई तो क्या लिखेंगे बच्चों, कोसेक इनवर्स वन बाई एक्स लिखेंगे, और कोसेक इनवर्स वन बाई एक्स आ गया तो इसे हम सिक्स नंबर मान लेंगे।
अब आप देखेंगे कंक्लूजन आपको मिलेगा, एक कंक्लूजन मिलेगा कि फ्रॉम लिख सकते हो सारे, अब लिख लो 1, 2, 3, 4, 5 जितने नंबर आप डाले हैं एंड 6। अगर सबसे देखोगे क्या मिलेगा, वी गेट थीटा इज इक्वल, सब थीटा के ही इक्वल है और पहली वैल्यू आपकी है साइन इनवर्स, यही थीटा साइन इनवर्स के इक्वल है, यही कॉस इनवर्स के इक्वल है और यही टैन इनवर्स के इक्वल है। टैन इनवर्स में समझिए सीधे साइन बाय कॉस करते हैं ना, साइन की वैल्यू कॉस की वैल्यू का डिवीजन ऐसे करा लो, यही ना खोजना है ना रखना है, अगर साइन कॉस मिल गया बाकी सब निकाल लेंगे। इसके बाद अगर कॉट लिखना हो सब थीटा के इक्वल है, अगर कॉट लिखना है बच्चों कॉट इनवर्स को टैन का उल्टा कर लो, टैन का उल्टा क्या है, जो टैन लिखे हो उसी का उल्टा कर डालो, तो आपके दिमाग में सीधे सीधे ऐसे सेट भी हो जाएगा, रटा भी जाएगा। टैन बाद हमने लिखा था सिक, सिक अगर इनवर्स लिखना है तो सिक किसका उल्टा होगा कास, इसे अगर बाई वन कर लें कास का तो वन बाई इतना कर दिया जाएगा, वन बाई इतना लिख लो तो ये आपका सिक हो जाता। अगर कोसेक इनवर्स की बच्चों बात की जाती है तो आप लिखेंगे साइन का उल्टा। इस तरह से मैं पूरी एक लाइन में आपको बता दिया कि कभी भी साइन इनवर्स को कास में चेंज करना हो तो ये फार्मूला यूज करेंगे, साइन से डायरेक्ट टैन में लिखना है तो एक्स वाई ये यूज करेंगे, साइन से अगर कॉट में लिखना है तो ये यूज करो, साइन से डायरेक्ट सिक में लिखना तो ये यूज कर लो। अगर नहीं याद है तो दो तीन याद रखो, कास टैन, और याद भी नहीं करना है, इसे याद करने के लिए मैंने एक बार यहां इस पेज पर आपको फिर से ट्रायंगल बनाकर दिखा देते हैं कि अगर इस एंगल को थीटा सपोज कर लिया 90 डिग्री है, परपेंडिकुलर इतना, परपेंडिकुलर बेस हमारा अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर और हाइपोटेन्यूस हमारा क्या होगा 1 होगा। इसी की मदद से पूरा कंपोज के पूरा बनाया गया, पूरा लिखा गया है। हमें नहीं लगता है कि आपको इसमें अब कोई कंफ्यूजन होगा, कहीं कोई दिक्कत हो मैं एक बार फिर से समझाता हूं। साइन के लिए परपेंडिकुलर बाई इतना एक्स बाई वन लिखेंगे, एक्स बाई वन को एक्स लिखा गया तो आपको गिवन है। कॉस के लिए बेस बाई वन लिखना, इतना ये है, वन से डिवाइड करने का मतलब जो है वही लिखेंगे। टैन के लिए परपेंडिकुलर बाई इतना लिखेंगे, कॉट के लिए बेस बाई परपेंडिकुलर लिखेंगे, सेक के लिए हाइपोटेन्यूस बाई बेस लिखेंगे और कोसेक के लिए क्या करेंगे कि हाइपोटेन्यूस बाई परपेंडिकुलर लिखेंगे, 1/x लिखेंगे। इस तरह से हम लोग इनवर्स का पहली चीज आपको एक चीज बता दें, साइन से कभी भी टैन कॉट से कोसेक में बदलने का एक सीधा और सरल तरीका होता है, ठीक है, ऐसे नोट करिए तभी आपको फिर कास से सारे ट्रिग्नोमेट्रिक समझाएंगे, कास से सबको कैसे कन्वर्ट किया जाएगा, टैन से कैसे सब में कन्वर्ट करेंगे, सेक से कैसे करेंगे, कोसेक से कैसे करेंगे, ये आप एक एक करके देखते रहिए फिर मजा आएगा। नोट करें बच्चों, जैसे इस पर एक एग्जांपल भी मैं आपको समझा दूं, खाली हो जाइए लिख करके, तुरंत इस पर एक एग्जांपल हो जाए तब ज्यादा मजा आएगा, है कि नहीं। एग्जांपल ये है बच्चों कि इफ साइन इनवर्स एक्स इज इक्वल टू, ऐसे लिखिए इसको, वन बाई टू इज इक्वल टू थीटा, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ कॉस थीटा या कॉस इनवर्स एक्स, कॉस या कॉस थीटा की वैल्यू फाइंड करनी, कॉस थीटा की। ठीक है बच्चों, कॉस थीटा इसका यूज करना है तो अगर कॉस इनवर्स में कन्वर्ट किया जाए देखिए क्या आता है। पहले थीटा पता कर लो, अगर यहां देखा जाए तो यहां सोल्यूशन बनाए कि साइन इनवर्स की वैल्यू इतना है तो थीटा साइन को इधर लेकर जाए, साइन थीटा इज इक्वल टू 1/2 मिल जाएगा। साइन थीटा की वैल्यू अगर 1/2 मिल गई तो यह बताओ, डायरेक्ट एंगल भी पता कर लो, साइन 30 डिग्री की वैल्यू ये होती है,
थीटा इज इक्वल कितना हो जाएगा 30 डिग्री। और जब थीटा 30 डिग्री हो गया तो अगर कास थीटा की वैल्यू बतानी है तो कास थीटा इज इक्वल टू मतलब कास 30 डिग्री, कास 30 डिग्री की वैल्यू रूट 3/2 होगी। चलो भाई साइंस से कास लिखा गया, हमने इतना बड़ा काम किया ये आप बहुत अच्छे से जानते हो, इसमें कुछ करना नहीं था। पर हमने जो लिखा इसका यूज कहां किया? इसका यूज तो इसमें किया नहीं। अगर इनवर्स की मदद से इसे डायरेक्ट सॉल्व करना होता तो हम यहां सॉल्व करते। देखिए मैं आपको यहां दिखा रहा हूं, सपोज कर लो थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स हो गया, साइन इनवर्स एक्स हो गया, और साइन इनवर्स को अगर कास इनवर्स में कन्वर्ट करना है तो अंडर रूट 1 - x² होगा। ध्यान देना, साइन इनवर्स को कास इनवर्स में कन्वर्ट करना है तो आप ये फार्मूला यूज करेंगे जो पहला मैंने इतना अंडरलाइन आपके सामने कर दिया। अगर इसे सॉल्व करना हुआ, थीटा की वैल्यू एक्स की वैल्यू इसमें पुट करा लो, पुट कराओ एक्स की वैल्यू 1/2 पुट करा लो, तो थीटा इज इक्वल मिलेगा साइन इनवर्स 1/2 इज इक्वल टू कॉस इनवर्स अंडर रूट 1 - 1/2 का स्क्वायर, 1/2 का स्क्वायर 1/4 हो जाएगा। 1/4 जब हो गया तो इसका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन 4 - 1 = 3, इसका मतलब ये कॉस इनवर्स रूट 3/2 हो जाएगा, ठीक है ना। तो बच्चों थीटा की वैल्यू कॉस इनवर्स रूट 3/2, अगर इसे थीटा से कंपेयर करा लिया जाए तो कॉस को इधर लाने पर क्या मिलेगा, कॉस थीटा इज इक्वल रूट 3/2। ये बहुत आसान तरीका है, तो आप इधर से भी सीख सकते हो, इधर से भी सीख सकते हो, जिधर से भी आपको अच्छा लगे वो काम करो। तो कभी कभी इसमें वैल्यू अगर नहीं पता होती तब थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, ठीक है। नोट करिए, तो एक एग्जांपल और आपको समझा दे। गुड, कुछ लोगों का जवाब है आदित्य कुमार, बहुत अच्छा। रोशनी मौर्य रूट 3/2, वेरी गुड। रितेश यादव बहुत अच्छा। तो हम इसमें बताना चाह रहे थे एक बेसिक तरीका आप सीखे हो जो 11th class 10th class में पढ़े हो, एक तरीका आपके पास इनवर्स का आप जान गए हो, आप डायरेक्ट इससे भी इससे बता सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो। बच्चों एक एग्जांपल मैं आपको देना चाहता हूं कि इसमें एक छोटा सा क्वेश्चन है, प्रूव दैट, प्रूव करने वाला क्वेश्चन आपको एक देता हूं कि साइन इनवर्स 3/5 इज इक्वल टू टेन इनवर्स 3/4, इसे प्रूव करो। इसे प्रूव करने के लिए बच्चों अब आपको यह पता होना चाहिए कि टेन से साइन से टेन में या टेन से साइन में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। तो मैंने अभी टेन से आपको नहीं बताया साइन में कन्वर्ट करना, लेकिन यह बता दिया साइन से टेन में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। और अगर आपको भूल गया, कोई बात नहीं, भूल गए हो तो आप इसके लिए एक छोटा, आप लेफ्ट हैंड साइड लीजिए, ठीक है, आप लेफ्ट हैंड साइड लो, क्या है साइन इनवर्स 3/5। अब इसे आगे बढ़ाने के लिए आपको ध्यान देना होगा कि साइन के लिए हम लोग हमेशा एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाओ, साइन के लिए, कॉस के लिए, टेन के लिए, सबके, ये एंगल थीटा सपोज कर लो। साइन के लिए क्या होता, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस 3/5 हो गया। और जब 3/5 है बेस कितना होगा, बेस बताने के लिए देखो आपने 3 यहां क्यों लिखा, यहां क्यों नहीं लिखा, 3 आपने यहां इसलिए लिखा क्योंकि परपेंडिकुलर थीटा के जस्ट अपोजिट वाली साइड, जिस एंगल की स्टडी आप करते हो उसके अपोजिट वाली साइड को आप परपेंडिकुलर कहते हो, और लॉन्गेस्ट साइड आपकी क्या होती है, हाइपोटेनस होता है। तो ये बेस कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं कि इसका स्क्वायर करते हैं माइनस इसका स्क्वायर कर देते हैं। आपको अच्छे से पता है, छोटे बच्चे नहीं हो, ये 4 आ जाए कैलकुलेट करने पर, आपको पता है 3, 4, 5 राइट एंगल ट्रायंगल की ही साइड्स होती है। इसमें बच्चों अगर नाम लिखना है तो इसे हाइपोटेनस लिख लो, इसे आप परपेंडिकुलर कह लो, इसे बेस कह लो, ठीक है। अगर डायरेक्ट आपको टेन में बदलना है तो इतना सब काम करके टेन इनवर्स डायरेक्ट भी लिख सकते हो। टेन इनवर्स के लिए क्या लिखेंगे, बेस परपेंडिकुलर बाय बेस लिखेंगे, और परपेंडिकुलर बाय बेस, और परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या हो जाती है, परपेंडिकुलर की वैल्यू होती है 3 और बेस की वैल्यू होती है 4। चलो ये तो बहुत सटीक तरीका हो गया। आप कहें सर इतना जल्दी इसे बताया जा सकता, बहुत छोटा क्वेश्चन है, इसके लिए बहुत परेशान नहीं होना है। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका आपके सामने क्या होगा, हम लोग आप फार्मूला डिस्क्राइब करो, वी नो दैट फार्मूला साइन इनवर्स एक्स इज इक्वल टेन इनवर्स एक्स जब भी कैलकुलेट करना है ये क्या लिखेंगे, एक्स बाई अंडर रूट 1 - x² आप लिखो इसे, वी नो। और ये कहां से, मैंने पीछे भी आपको लिखा है फार्मूला पिछले पेज पर। और साइन इनवर्स की वैल्यू
अगर आपने पुट करा लो, यहां पुट कराओ, x की वैल्यू कितनी 3/5 यहां लिखना है 3/5, तो tan इनवर्स की वैल्यू यहां कैलकुलेट कर लो 3/5 यहां नीचे अंडर रूट 1 माइनस 3/5 का स्क्वायर 9/25 लिखेंगे और इसे कैलकुलेट करा लिया जाए बच्चों। जब कैलकुलेट कराएंगे तो यहां सीधे सीधे आप कैलकुलेशन करके हम लिख देते हैं, आप इसे समझ जाइए ठीक है। ये आएगा 16/25 का रूट निकालेंगे 4/5 कैंसिल 3/5 हो जाएगी। ये tan इनवर्स क्या लिखेंगे एक बार में, फार्मूले से आपने कैलकुलेट कर डाला, ये आपका प्रूव हो गया है ना, ये प्रूव हो गया। अगर आपको कहीं लगता है, अगर आपको लगा कि नहीं हमें लाइव चैट से जुड़िए बच्चों और आप जवाब देते रहिए। अगर आपको लगा कि सर इसे भी कोई अलग तरीका है, अलग मेथड है, क्या उसे भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, बता सकते हैं, तो हम लोग वहां भी कोशिश कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका भी होता है कि ऐसे ना करके, ये तो फार्मूला हो गया, ये आपका अपना एक बेसिक ट्रिकी व्यवस्था हो गई, और इसके लिए अगर आप चाहें तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। यहां सपोज करो हमेशा क्या लेट करो, एक ही सवाल को बहुत सारे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। थीटा इज इक्वल टू साइन इनवर्स 3/5 मान लो, ठीक, आप ये मान लो साइन थीटा को इधर लाओ, वही मेथड है लेकिन इसे ब्रीफली डिस्क्राइब किया जा रहा है। साइन थीटा इज इक्वल 3/5 हो गया, और जब साइन थीटा इज इक्वल 3/5 हो गया, हमें टैन थीटा निकालना है, तो टैन थीटा के लिए हम लोग क्या जानते हैं, साइन थीटा अपान क्या होता है, कॉस थीटा होता है। साइन थीटा तो पता है पर कॉस थीटा नहीं पता है, साइन थीटा को आप इतना लिखो, कॉस थीटा को रूट ओवर 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। जब ये लिख लिया आपने, साइन थीटा की सारी वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट करा लो, और साइन थीटा की वैल्यू 3/5 नीचे क्या लिखेंगे 1-3/5 का होल स्क्वायर, और इस तरह से इसे कैलकुलेट करने पर 3/5 लिखेंगे, दोनों के डेनामीटर में 5 है, कट गया, टैन थीटा इज इक्वल क्या मिल गया बच्चों, टैन थीटा मिल गया 3/4। देखो इसे नंबर 1 डालकर चलो, अब थीटा इज इक्वल क्या मिल जाएगा, टैन इनवर्स, ये आपका मेथड हो गया, आप चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, इसे सेकंड नंबर मान लो। देखो फर्स्ट भी थीटा है, सेकंड भी थीटा है, थीटा के ही इक्वल लिखा गया, तो दोनों को अगर कंपेयर करा लें तो इस तरह से मिल जाएगा कि साइन इनवर्स 3/5 इज इक्वल टू टैन इनवर्स 3/4। तो बच्चों ये भी हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी प्रूव करने का एक अच्छा तरीका है ना, लिख देना फ्रॉम 1 और 2। जितना आप काम करोगे, जितना एनालिसिस करोगे, धीरे धीरे आपकी वो फार्मूले की वैल्यू बढ़ती जाएगी, फार्मूला याद होता जाएगा, मजा आता चला जाएगा, धीरे धीरे सब सीखना शुरू कर देंगे ना। तो बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं, ये चीज आप सीख गए होंगे, और दूसरा मैं आज आपको सिखाता हूं कि अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए, अगर पढ़ने मजा आ रहा है तो सब लोग जुड़ते रहिए। और जितने लोग, जैसा अभी अमित सर बता रहे थे, फिजिक्स वाले सर, कि चैनल में अभी जो लोग एडमिशन कराए हैं उनका वेबसाइट के थ्रू आपको थोड़े दिन बाद, जिनका एडमिशन हुआ है उनको वहाँ पढ़ाया जाएगा, और जिनका भी एडमिशन नहीं हुआ है वो जल्दी जल्दी एडमिशन लें और पढ़ें। सारी चीज़ देख रहे हैं आप, बहुत प्रॉपरली पढ़ाई जा रही, कोई चीज़ छोड़ करके नहीं पढ़ाया जा रहा, बहुत क्रम से पढ़ाया जा रहा है, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे मैथमेटिक्स हो। और ये क्रम बड़ा मुश्किल होता है, जब कहीं आपको मिल पाए एकेडमिक में एक चैप्टर, या कोई ऐसे लॉजिकली कोई चीज़ें मिल पाती, नहीं तो सारी चीज़ें नहीं मिल पाती हैं। यहाँ संकल्प के, इस ऑनलाइन संकल्प के माध्यम से आपको पूरा का पूरा A to Z, फर्स्ट चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर तक आपको फिजिक्स केमिस्ट्री का एक एक चीज़ मिलेगा। इसलिए आप यहाँ एडमिशन लेकर के पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली मिलेंगी। यहाँ सीट मटेरियल भी आपको PDF के थ्रू, या जब मैटर होगा, आप टेस्ट वगैरह होगा, सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, आप वहाँ से एक्सेप्ट करके बढ़िया से एक्सरसाइज कर सकते हैं, टेस्ट भी दे सकते हैं, है ना, तरह तरह की वैल्यूज़ हैं आपको मिलेगी। इंजीनियर रवि, हेलो सर, गुड। आदित्य कुमार सर, वेरी गुड। सब लोग जुड़ते रहिए ऐसे, और जो चर्चा होगी हम लोग करते रहेंगे, और ये सब चीज़ें बहुत ध्यान में रखनी है।
क्योंकि बहुत सारे लोग घर पर बैठे हैं, उनका फ़ायदा हो इस लॉकडाउन में, और क्लास स्कूल वगैरह चलने की पॉसिबिलिटी भी थोड़ी डिले हो रहा है, अभी नहीं चल पाएगा, तो इसलिए ऑफलाइन क्लास अगर नहीं मिल पा रही अभी, तो आपके पास ऑनलाइन क्लास की एक अच्छी सुविधा है कि आप समय से पहले, जब भी लोग जुलाई अगस्त से पढ़ना शुरू करेंगे, उसके पहले आप 4-5 चैप्टर पढ़ लेंगे अगर मेहनत करेंगे तो। तो ऑनलाइन में एकदम प्रॉपरली देखो, हम लोग भी बहुत धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, आप लोग भी धीरे धीरे पढ़ रहे हो, तो चीज़ें क्लियर भी हो रही हैं, ऐसा नहीं है, अब मज़ा भी आ रहा है। इस तरह से यही फ़ायदा सभी बच्चों का हो जो लोग नहीं जानते, क्योंकि बहुत सारे लोग पता नहीं, आप लोग तो देख रहे हो, तो उनका भी फायदा हो। आप इस तरह से ऑनलाइन संकल्प से जोड़ने का, सबको जोड़ने का प्रयास करते रहिए, और हम लोग शुरू करते हैं अगला। अगर थीटा इज इक्वल टू कॉस इनवर्स एक्स मिल गया बच्चों, एक लाइन में मैं आपको समझाऊंगा इसको। कॉस से डायरेक्ट साइन में कैसे जाओगे, कैसे साइन बना लोगे, कॉस से डायरेक्ट टैन कैसे बनाओगे, कैसे सेक बनाओगे, कॉट बनाओगे, कोसेक बनाओगे, इसको बनाने के लिए आप एकदम छोटी सी बात समझिए, कॉस इनवर्स एक्स बाई वन लिख लो। जब कॉस इनवर्स एक्स बाई लिख लेंगे तो आपको एक बात पता है बहुत अच्छे से, थीटा कॉस के लिए क्या होता था, बेस बाई, अगर कॉस थीटा की चर्चा कभी आपने की है तो बेस बाई हाइपोटेनस लिखते थे, और थीटा आपने इसे मान लिया तो आपका परपेंडिकुलर ये, बेस ये, और हाइपोटेनस ये होगा। अगर इससे इसको कंपेयर कराएं तो कॉस थीटा इज इक्वल टू बेस बाई हाइपोटेनस होगा, बेस आपका एक्स होगा, हाइपोटेनस वन होगा, और ये परपेंडिकुलर कितना होगा, हाइपोटेनस के स्क्वायर में से इसको सबट्रैक्ट करते वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक लाइन में आपको सिखा रहा हूं कि कभी किसी कॉस को टैन में कैसे बदलते हैं, साइन में कैसे बदलेंगे, सेक कोसेक में कैसे बदलेंगे, इस बात को हम लोग यहां डायरेक्टली सीख सकते हैं। डायरेक्ट का डायरेक्ट इस तरह से आप लिखेंगे, मैं फार्मूला आपके सामने बना देता हूं, कॉस इनवर्स तो आपने लिख लिया है एक्स बाई वन, अगर साइन लिखना है तो साइन के लिए क्या होता, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस लिखेंगे, परपेंडिकुलर आपका वन माइनस एक्स स्क्वायर होगा, इज इक्वल टू टैन इनवर्स अगर आपको लिखना है तो पहले फार्मूला सीख लो बच्चों, तब क्वेश्चन खूब अच्छे से कराएंगे, ज्यादा एक्सरसाइज वगैरह करवाएंगे। तो आप क्या करेंगे, टैन इनवर्स के लिए, टैन के लिए अगर लिखना है तो परपेंडिकुलर बाय बेस लिखते थे, परपेंडिकुलर हमारा वन माइनस एक्स स्क्वायर है और बेस आपका एक्स है। अगर कॉट इनवर्स लिखना है तो कॉट इनवर्स के लिए बेस बाय परपेंडिकुलर लिखते हैं, या टैन का उल्टा कर लो, टैन का उल्टा, डेनोमीटर को न्यूमरेटर, न्यूमरेटर का डेनोमीटर बनाओ, तो आप लिख देंगे यहां डायरेक्ट क्या, एक्स बाई अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। अगर आपको सेक इनवर्स में कन्वर्ट करना है तो सेक इनवर्स के लिए कॉस का उल्टा कर लो, वन बाई एक्स हो जाएगा, और कोसेक अगर लिखना है तो कोसेक इनवर्स साइन का उल्टा कर लिया जाए, साइन में क्या है बाई वन है तो इसका उल्टा कर लेंगे तो वन बाई इतना हो जाएगा। तो एक बात ये बच्चों आपको फार्मूले के तौर पर ये चीजें रटा आ गई, हमें नहीं लगता है कि आपको ये समझ नहीं है, 100% आपको ये चीज समझ में आ जाना चाहिए। आदित्य कुमार प्रणाम, खुश रहे आप लोग, जुड़ते रहिए और चैट के माध्यम से हमें बताते रहिए, ठीक है, कि आपकी क्या प्रॉब्लम है। ठीक है बच्चों, धीरे धीरे जुड़ते रहें, मैथ के सारे विद्यार्थी जुड़ जाएं। ये हम लोग सीख लिए, कभी भी किसी कास को किसी दूसरे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में, कास है, कास को साइन में, कास को टैन में, कास को कॉट में, कास को सेक में, कोसेक इनवर्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ये कन्वर्ट करने का बहुत बेहतरीन मेथड है, आप इसकी मदद से इसे चेंज कर सकते हो। ठीक है बच्चों, इसके बाद मैं अगला फार्मूला इसी क्रम में समझा देता हूं कि कभी आपको थीटा इज इक्वल टू टैन इनवर्स मिले, टैन इनवर्स को बाकी में कैसे कन्वर्ट करेंगे, टैन इनवर्स को कन्वर्ट करने के लिए टैन इनवर्स से साइन कैसे लाओगे, टैन इनवर्स से डायरेक्ट आप कॉस कैसे लिखोगे, टैन इनवर्स से सेक कोसेक कैसे लिखोगे, ये चीज आपको समझने के लिए हमेशा आपको ये ध्यान में रखना है टैन इनवर्स को एक्स अपान वन लिखेंगे, लिखेंगे कि नहीं। जब टैन इनवर्स को एक्स अपान वन लिखा जाएगा तो एक चीज ध्यान देना, टैन थीटा के लिए हम लोग क्या जानते थे, टैन थीटा इज इक्वल टू परपेंडिकुलर बाय बेस होता था ना। अगर आप एक ट्राइंगल बना लें, ये थीटा कह लें, परपेंडिकुलर ये, बेस ये, हाइपोटेनस ये होगा, बहुत छोटी चीज है पर छोटी चीज नहीं है, यही चीज कन्वर्ट नहीं हो पाता लोगों से। और पी की वैल्यू क्या लिखेंगे,
परपेंडिकुलर आपका यक्स होगा, बेस आपका परपेंडिकुलर बाय बेस, बेस को आप वन सपोज कर लो, और हाइपोटेनस अगर निकालना है बच्चों परपेंडिकुलर बेस का स्क्वायर करके एक साथ ऐड कर लो। जब ये चीजें रोशनी मौर्य समझ में आ गया सर, वेरी गुड बच्चों, अगर ये चीजें आपको समझ में आ गई तो ट्रायंगल समझ गए आप, ट्रायंगल समझ गए तो फिर आप टैन इनवर्स से थीटा इक्वल, मैं डायरेक्ट अब लिख रहा हूं टैन इनवर्स एक्स, ये तो हमें पता है पहले से पता है, टैन को साइन कॉस, टैन से कोसेक में कैसे कन्वर्ट करोगे, टैन को अगर साइन में पहला मैं साइन लिखूं तो साइन इनवर्स बताने के लिए क्या करते हैं, इसी केवल फिगर को देखो बस, बाकी सब भूल जाओ। टैन के लिए अगर बात करें परपेंडिकुलर, साइन के लिए बात करें परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस लिखेंगे, परपेंडिकुलर क्या है यक्स है, जो वैल्यू है यही लिखो आप यक्स वाई इतना, ठीक है एक लाइन में आपको ये भी रटा गया। कॉस में अगर लिखना है, कॉस इनवर्स की अगर आपसे बात करें तो क्या लिखेंगे बेस बाई हाइपोटेनस लिखते हैं, कॉस के लिए बेस बाई हाइपोटेनस बी बाई एच लिखते हैं, और इसे वन बाई क्या लिखेंगे अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर। इन्हीं के लिए अगर इसी क्रम में हम साइन कॉस टेन तो हो गया, अगर कॉट की बात करें बच्चों कॉट इनवर्स की बात करें तो टेन का उल्टा वन अपान एक्स होगा, या बेस बाई परपेंडिकुलर लिखते हैं बेस आपका वन है वन बाई एक्स हो जाएगा, और सेक इनवर्स, सेक के लिए अगर बात करें कॉस का उल्टा कर लो या हाइपोटेनस बाई बेस कर लो तो अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन क्या लिखेंगे वन लिखेंगे, अगर वन नहीं लिखते हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है। और कोसेक इनवर्स की जब बच्चों बातचीत की जाएगी तो कोसेक इनवर्स साइन का आप उल्टा लिख दो, उल्टा मतलब कि न्यूमरेटर को डेनोमिनेटर बनाओ और डेनोमिनेटर को न्यूमरेटर बना दो, इस तरह से बच्चों आप जाकर के किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का कन्वर्जन सीख पाए। किसी भी फंक्शन को अगर आप किसी दूसरे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कन्वर्ट करना चाहते तो आप इतनी बात अगर ध्यान में रखते हो ये ट्रायंगल, तो आप कभी भी इसे आसानी से कन्वर्ट कर पाओगे, ठीक है ना। इसे नोट कर लीजिए, ये फार्मूला आपके पास हमेशा होना चाहिए। मैं फार्मूलों का डेरिवेशन आपके सामने करवा रहा हूं, ये फार्मूले आपको हमेशा समझ में आने चाहिए कैसे बनाया जाए, इसे याद करने की जरूरत नहीं है सर। नेक्स्ट थ्री फार्मूला हम खुद करेंगे, आप आगे चलिए। ओके वेरी गुड रजेश यादव, तीन करने की जरूरत नहीं है, नेक्स्ट तीनों को करने की जरूरत नहीं है, वो सेम यही चीजें होती हैं, जहां टेन है वहां कॉट लिख देंगे आप, सारा कन्वर्जन ये पलटता चला जाएगा, है ना बच्चों। फार्मूलों के क्रम में हम लोग सबसे पहले आज सीखेंगे साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई का क्या फार्मूला होता है, और ये फार्मूला होता है मैं आपको बता देता हूं, साइन इनवर्स एक्स अंडर रूट वन माइनस वाई स्क्वायर। एक एक पहले डेरिवेशन सारा सीखो तब क्वेश्चन सॉल्व करने मजा आए, क्योंकि क्वेश्चन मिक्स दिया गया है, जो आपकी बुक में प्रॉब्लम छपे हुए हैं वो सारे एक साथ हैं, तो ऐसा नहीं कि ऑर्डर वाइज ऑर्डर दिए गए, आप पहले सारा फार्मूला वगैरह सब सीख लीजिए फिर मजा आएगा, काम किया जाएगा। अगर इसकी बात करें इसका डेरिवेशन, ये हम लोग याद करते हैं, ये हम लोग याद करके रखे रहते हैं, अगर ये याद करके रखे रहते हैं बच्चों तो याद कैसे होगा ये समझना पड़ेगा, याद करने के लिए आपको डेरिवेशन की सख्त जरूरत है। डेरिवेशन कैसे करेंगे, डेरिवेशन के लिए आप एक चीज इसमें समझिए बच्चों कि साइन ए प्लस बी का फार्मूला आपको याद होना चाहिए। साइन ए प्लस बी का फार्मूला बताओ, साइन ए प्लस बी का फार्मूला होता है साइन ए कॉस बी प्लस साइन बी कॉस ए, साइन बी कॉस ए, या साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी, ये फार्मूला आपको याद है, सबको याद है। साइन ए प्लस बी की वैल्यू, साइन ए प्लस बी का फार्मूला आपने 11th क्लास में सीखा था। और जब साइन के कन्वर्जन की बात चल रही है, जब यहां साइन के कन्वर्जन की बात चल रही है तो साइन और इस साइन को आपको कुछ सपोज करना होगा, वो क्या सपोज करना होगा, यहां सपोज करा लो या लेट कर लो या पुट कर लो, जो भी आपके दिमाग में आए। साइन ए इज इक्वल टू आप एक्स सपोज करो और साइन बी की वैल्यू, साइन बी की वैल्यू वाई सपोज कर लो,
जब साइन ए मिल गया तो यहां से आपको मिल जाएगा ए इनवर्स, ए की वैल्यू निकालिए, ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, साइन इनवर्स यक्स, और बी की वैल्यू यहां से अगर देखी जाए क्या होगी, बी की वैल्यू साइन इनवर्स वाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स वाई हो जाएगा। और आज ही मैंने आज पहला फार्मूला आपको सिखाया था साइन इनवर्स डायरेक्ट कॉस इनवर्स में, या कॉस इनवर्स को साइन इनवर्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अगर इस फार्मूला, अगर इसकी वैल्यू साइन इनवर्स को कॉस इनवर्स में अगर कन्वर्ट करना चाहें तो कॉस में क्या लिखेंगे, कॉस इनवर्स, या इसे आपको मुश्किल हो रहा है छोड़िए इसे, मैं यहां बता देता हूं इसको अलग से, टेक्निकल प्रॉब्लम ही होने लगता है। चलो बच्चों, अगर साइन ए मिल गया आपको और साइन बी मिल गया तो कॉस कैसे निकालेंगे। अगर कॉस निकालने की जरूरत पड़ी आपको कभी, तो कॉस के लिए अंडर रूट वन माइनस साइन स्क्वायर लिखेंगे, साइन स्क्वायर ए, और अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर लिख दिया जाएगा। कॉस ए की वैल्यू अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गई जब साइन आपको ए आपने सपोज कर लिया, ठीक है। अगर कॉस बी की बात आपसे की जाए बच्चों, तो इसे अंडर रूट वन माइनस साइन स्क्वायर बी की बात करेंगे, और ये क्या होगा, बी के लिए आपने वाई सपोज किया है, देखिए साइन बी को वाई कहा था आपने, यहां वन माइनस वाई स्क्वायर कर दिया जाएगा। बच्चों जब आपने जितनी वैल्यू इसमें देखा है, ए को, ए और बी को यहां से कन्वर्ट करेंगे, साइन ए को यक्स, साइन बी को वाई, कास कासे भी आया है, कास ए को इतना और कॉस बी को इतना, ये सारी वैल्यू इतनी सब्स्टिट्यूट करा दो इस फार्मूले में, ठीक है। ये फार्मूला नंबर वन है। इसी फार्मूले में अगर ये सारी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करा दें क्या मिलने वाला, साइन ए प्लस बी इज इक्वल टू, पहले राइट साइड में पुटिंग करा लेते हैं, साइन ए को हमने क्या सपोज किया है, यक्स, यहां से साइन ए को यक्स, जब साइन ए यक्स है तो कॉस बी कितना है, कॉस बी की वैल्यू ये है, कॉस बी की वैल्यू ये है, कॉस बी की वैल्यू यहां रख दो वन माइनस वाई स्क्वायर, जब एक मल्टीप्लाई करेंगे दूसरे को अंडर रूट में वन माइनस करेंगे, पहला अगर मल्टीप्लाई हो गया दूसरे को अंडर रूट माइनस वाई स्क्वायर, प्लस यहां फार्मूले प्लस है इसलिए प्लस लिखो, साइन बी को क्या लिखोगे, साइन बी को वाई लिखोगे, कॉस ए को क्या लिखोगे, कॉस ए को लिखोगे वन माइनस एक्स स्क्वायर, क्या लिखेंगे। तो हमें लगता है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, अगर यहां तक समझ में आ गया तो एक बार यस सर बोलिए बच्चों, है ना, अगर यहां तक ये सारी चीजें समझ में आ गई तो एक बार यस सर बोल दो, मजा आ जाएगा। देखिए मैथ पढ़ने के लिए ना हमेशा मुस्कुराते रहिए, चमकते रहिए, तभी मजा आएगा मैथ पढ़ने में। अगर मैथ पढ़ने में उबने लगे ना, या थोड़ा सा डिस्टर्ब होने लगे, कोई भी चीज छूट गई, मैथ का एक सिस्टम है कि अगर इस ऑर्डर में आपने कहीं कोई छूट कर दी, कोई डिस्काउंट दे दिया समझने में, तो फिर समझिए कि आने वाले समय आपको फिर दिक्कत होने लगी। इसलिए कोई, हम चाहते हैं कि कोई भी चीज़ छूटे ना आपके लिए, भले थोड़ा सा समय लगे कोई फर्क नहीं पड़ता है, समय आपको पर्याप्त दिया जाएगा, लेकिन आपको 100% सारी चीज़ें समझ मानी चाहिए। तो बहुत अच्छा आदित्य ने कहा, यस सर मजा आएगा भाई, सब लोग मुस्कुराते रहो, जब भी लिखते पढ़ते रहो कुछ चिढ़ाते रहो, कभी कभी कोई जोक भी डालो कोई फर्क नहीं पड़ता, मजा आएगा भाई। बच्चों अब हम अगर इस साइन को देखें, ए प्लस बी को रोक लो, साइन को उड़ाओ, उड़ा करके इधर लाओ, जब उड़ा करके इधर लाओगे तो साइन इनवर्स ये बन जाएगा इधर से इधर आने पर, और एक्स प्लस अंडर रूट जैसा है वैसा ही सेम ज्यों का त्यों आपको यहां नोट कर लेना है, जो है वही चीज, साइन को इधर लाइए, ये व्यवस्था बन गई। और आपने ए और बी की वैल्यू को कन्वर्ट करने के बारे में अगर सोचा है तो ए और बी आपको यहां से मिलेंगे, ए की वैल्यू साइन इनवर्स एक्स और बी की वैल्यू साइन इनवर्स वाई, और ये दोनों वैल्यू उठा करके यहां रख दो तो इस तरह से साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा और साइन इनवर्स वाई हो जाएगा। और बच्चों ये फार्मूला हमारे सामने, ए और बी की वैल्यू हमने कन्वर्ट की, ए की वैल्यू यहां से, बी की वैल्यू यहां से, उठा करके आपने यहां सब्स्टिट्यूट करा दिया और इस तरह से एक फार्मूला बन गया, साइन इनवर्स एक्स अंडर रूट वन माइनस वाई स्क्वायर प्लस वाई अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है।
यह बच्चों हमारा एक फार्मूला बन गया, इसका डेरिवेशन भी आपके सामने हो गया। तो ये आपको 2400 घंटे याद होने चाहिए। अगर मैथ पढ़ा यूनिट फंक्शन आप काम कर रहे हो तो पता नहीं कब इसकी जरूरत पड़ जाएगी बच्चों, ये सख्त जरूरत है आपको जानना है। साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई इज इक्वल टू साइन इनवर्स एक्स अंडर रूट वन माइनस वाई स्क्वायर प्लस वाई अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। इसे बहुत तेजी से आपको याद होना चाहिए, सुपर फास्ट बोली एकदम, कि साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई इज इक्वल टू क्या होगा, साइन इनवर्स एक्स अंडर रूट वन माइनस वाई स्क्वायर प्लस वाई अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर। देखिए मैथ में सारी चीजें बच्चों, कि अगर आपको मैथ का फॉर्मूला न भूले, इसके लिए मैथ है या फिजिक्स या केमिस्ट्री जो भी चीजें हो अगर न भूले उसके लिए जरूरी होता है कि आप उसे सुपर फास्ट रटिए। और एकदम जब सुपर फास्ट रटे रहेंगे तो जुबान कहीं फंसेगी नहीं, हमें लगता है कि आज भी याद रहेगा और बहुत दिन तक याद रहेगा। जिसकी जुबान फंस जाती है उसे याद बहुत कम होता है, और वो अटक अटक करके होता ना, अटक अटक करके पढ़ना, अटक अटक के याद करना, वो चीजें थोड़ी मुश्किल होने लगती है। जी सब लोग जुड़े रहिए, अरे गाना मत गाने लगी है तुरंत, आदित्य जुड़े रहिए इसी में, थोड़ा सा मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए। तो बच्चों ये चीज आप जानते रहिए। मैं इस पर एक छोटा सा क्वेश्चन आपको बताने की कोशिश करता हूं, आप देखिए उसे कैसे सॉल्व करेंगे इसी फार्मूले की मदद से। बच्चों आप एक एग्जांपल है, मैं आपको लिख कर देता हूं, प्रूव दैट साइन इनवर्स 3/5 प्लस कॉस इन कॉस नहीं साइन, दोनों में ही साइन लिखना है, साइन इनवर्स 4/5 इज इक्वल टू पाई अपॉन 2, ये प्रूव करके लाना है। ये कैसे प्रूव करेंगे, ये फार्मूला हमारे पास, साइन इनवर्स लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं और राइट हैंड साइड को भी लिख कर दिखाते हैं। आज इसी पर आपको रोकेंगे, कल और फार्मूले आपको मैं आपके लिए होमवर्क अभी दे देता हूं, आप उसे कल प्रूव करके लाना, मुझे दिखाना। मैं इसे एक लाइन में आपके सामने धुआंधार लिख देता हूं, इसे समझने का प्रयास करो। x और y की वैल्यू मैं डायरेक्ट लिखता हूं, लेफ्ट साइड नहीं लिख रहा हूं, x की वैल्यू 3/5, y की वैल्यू 4/5, डायरेक्ट फार्मूले में जाकर सब्स्टिट्यूट करा दो, 3/5 अंडर रूट 1 माइनस वाई स्क्वायर, वाई की जगह पर 16/25 स्क्वायर करना है, ध्यान देना है, प्लस 4/5 और अंडर रूट में 1 माइनस एक्स स्क्वायर, एक्स जगह पर 3/5 को 9/25 लिखेंगे। और बच्चों इसे कैलकुलेट किया जाए, साइन इनवर्स लिखेंगे 3/5 इंटू, ये कैलकुलेट करेंगे तो ये 3/5 होगा और प्लस ये 4/5, और अंदर वाले को कैलकुलेट कराएंगे तो ये भी बच्चों 4/5 होगा। और जब इसे कैलकुलेट कर लिया जाएगा, साइन इनवर्स ये 9/25 और ये 16/25, और आपको अच्छे से पता है मैथमेटिक्स आती है, आपको जोड़ने आता है, 9 + 16 की वैल्यू क्या होती है, 25 होती है, दोनों का बेस सेम है, तो इसे हम लोग क्या लिख पाएंगे, 25/25 लिखेंगे, ये कट जाएगा और ये साइन इनवर्स की वैल्यू क्या मिल जाएगी, 1 मिल जाएगी। आपको बहुत बार मैंने शुरुआत में फंडामेंटल्स में पढ़ाया था, साइन इनवर्स 1 की वैल्यू क्या होगी, साइन इनवर्स 1 की वैल्यू क्या होगी, पाई बाय 2। साइन कौन सा एंगल होता है जिसकी वैल्यू 1 होती है, 90, तो 90 के लिए क्या लिखेंगे, पाई अपॉन टू, मतलब ये हमारा राइट हैंड साइड हो गया, इस तरह से ये प्रूव हो गया। तो बच्चों आज इसी पर रोकते हैं, आपके लिए होमवर्क है कि आप इसी से रिलेटेड है, साइन इनवर्स एक्स माइनस साइन इनवर्स वाई कल प्रूव करके दिखाइए मुझे, कमेंट में अपने फोटो खींचकर मुझे भेज दीजिए, कमेंट से चला आएगा यहां तक, हम लोग देख लेंगे, ये प्रूव करना। अगर हो सके तो इसी प्रकार से सेम यही मेथड है, कॉस इनवर्स एक्स प्लस कॉस इनवर्स वाई भी प्रूव करने की कोशिश करना, ये दो आपके लिए होमवर्क है, इसे करना। तब तक बच्चों आप लोगों से यही निवेदन है कि आप लोग जल्द से जल्द, बहुत सारे लोग जो एडमिशन नहीं लिए हैं एडमिशन ले लें, और जो एडमिशन लिए हैं उनके लिए सर्वर पर जल्दी ही उनकी क्लास शुरू हो जाएगी और आपको सीट मटेरियल सारी व्यवस्था दी जाएगी, आप बढ़िया से पढ़िए। देखिए प्रॉपर क्लास चल ही रही है, इसमें कहने की बात नहीं है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ बायो सारी चीज़ें आपकी लगातार चल रही हैं और वो चलती रहेंगी। जो लोग जिनका फ़ायदा हो भाई, सब लोग एक साथ हो और सारी क्लास कर रहे हो तो आगे चल करके आपका लगातार यही फायदा बना रहा है, इसके लिए आप ऑनलाइन संकल्प में क्लास लेकर एडमिशन करा करके ज़बरदस्त पढ़िए, पूरा क्लास A to Z पढ़ाया जाएगा, कोई चैप्टर नहीं छूटने वाला, कोई टॉपिक नहीं छूटेगा। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, कल मिलते हैं, तब तक मस्त रहिए, सेफ रहिए घर में, है ना।